सो हम लोग आज टॉपिक देखेंगे वो डीपी ऑप्टिमाइजेशन है और इसमें पांच सब टॉपिक्स है, पांच टेक्निक्स है बेसिकली डीपी ऑप्टिमाइजेशन के. फर्स्ट वन इज सीएचटी, दैट इज अ कॉन्वेक्स हल ऑप्टिमाइजेशन, ऑल्सो नोन एज कॉन्वेक्स हल ट्रिक. सेकेंड वन इज ली चाओ ट्री. ली चाओ ट्री इज बेसिकली अ डेटा स्ट्रक्चर. एंड थर्ड वन इज अ टेक्निक दैट इज डिवाइड एंड कॉन्केर ऑप्टिमाइजेशन. फोर्थ वन इज जस्ट इनइक्वालिटी विच वी यूज इन डिवाइड एंड कॉन्केर ऑप्टिमाइजेशन. And also in 1D optimization. And 1D is a somewhat rare technique that we use to optimize a DP. Basically a DP problem. So, the main topic is CHT or divide and conquer, which are mostly used in various problems. And 1D is a little rare, thode kam type of problems mein use hote hain. Okay. So, hum log most of the time, aaj CHT or divide and conquer pe focus karenge. Aur at the end, 1D dekhenge kya hota hai thoda sa. But CHT is very important, right? Okay. So before going to CHT, मैं एक small सा problem देना चाहूँगा, ठीक है? तो problem ये है ना कि हमारे पास n lines हैं in a Cartesian coordinate. Basically, this blue rectangle is a Cartesian coordinate. Okay. This blue rectangle is a Cartesian coordinate. This is x-axis and this is y-axis. Okay. And these are lines. Okay, these are lines. So there are various lines in this Cartesian coordinate, and for any point, say it is x naught, we want to find the maximum value, okay, that any line can give. For example, if there are some n lines, so they have n values at this x naught, okay, say y1 to yn. So what is the maximum value? Okay, so for this x naught, the maximum value is something here, okay, something here. So for any x naught, it can be online or offline. Okay. So for any x naught, we want to find the maximum y value. Okay. So basically, the trivial solution for this problem is of order of n. We can check for every lines. Okay. But we want to optimize it. Okay. We want to optimize it up to log n or order of, or basically up to log n. Okay. So the first thing that we observe here that there is something like an envelope which forms here. The black line is the upper envelope, that also known as hull, basically upper convex hull. So hum logo kya karna hai, basically is black line pe jo value hogi x naught ka wahi maximum hoga. Okay, so hum ye black line jo ye upper envelope ban raha hai use find karna hai. Okay, with some pre computation. Okay, so ye jo अपर इनवेलप बन रहा है इसे फाइंड करना बहुत ईजी है. अगर देखा जाए तो ये सब समझ में आ रहा है कि जितने लाइन हम लोग इंसर्ट कर रहे हैं वो एक इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ देयर स्लोप में है. ओके, बेसिकली ये जो लाइन था दैट इसका स्लोप m1 है. ओके, m1 है, देन इसका स्लोप m2 है, देन इसका स्लोप m3 है, एंड देन इसका स्लोप m4 है. अगर these are in increasing order, right? M2 is greater than or equal to, basically greater than, okay, greater than M1, M3 is greater than M2, and M4 is greater than M3. So hum log kya karenge, first of all sare lines ko jo n lines hai na sort kar lenge. Agar wo sorted nahi hai to sort kar lenge aur unhe kya karenge, one by one from left to right insert karenge. Okay, aur hum log dekhenge ki wo line jo hai wo last top line ko wo matlab wo intersect kar pa raha hai ya nahi kar pa raha. For example, assume करो हम लोग कोई लाइन इंसर्ट करते हैं लाइक से हियर, या से हियर. नाउ दिस पार्ट बिकम द पार्ट ऑफ इनवेलप एंड दिस पार्ट गॉट रिजेक्टेड, राइट? सो व्हेन वी इंसर्ट दिस लाइन, फर्स्ट वी चेक वेयर इट इंसर्ट इंटरसेक्ट दिस लाइन. सो yeah, its slope is greater than, its slope should be greater than M4, and also the with the slope of this line. Okay, so here the line somewhat look like this. Okay, not this. So first we will check with this, and we'll check where it intersect. If it not intersect in this range, then we come to this line. Similarly, we check here also. If it does not intersect in this range, then we check for this, and the first line where it intersect the line in its range, we just took that intersection point and insert it to the data structure. So
The most efficient data structure for this will be a queue. Okay. DQ will be a more efficient data structure. We will insert the all the lines from the top or front in increasing order of their slope. Similarly, we can also do it in decreasing order of the slope if you want the lower envelope or lower convex cell. And when we form this upper envelope or upper convex cell, to answer the query, we just need to do binary search in that queue, or binary search over that range. Basically, if it is the X node, first we check the mid, and if we see if it X node belong to the left or right of that mid element. If it belong to the left, we just go to left and search there. So using binary search, we can easily do it in login. Okay, right. So this is how we can solve the problem by sorting the lines. And if the lines are already sorted, then build time complexity is order of n, right? Because we just need to insert in a queue. And after that, for that query, the time complexity is log n. So it is much more efficient than naive technique. Now, how we can use it to optimize a DP problem? Basically, take this as our DP recurrence. DPi equals to max of DPj plus Cji for every j less than I. Okay, so basically Cji is a cost which is given, or we can compute it in order of 1, right? Which is given, or we can compute it in order of 1. So here it is our DP array, okay, of length n, and we want to fill this I. Okay, so to fill this I, we will iterate j from 1 to I minus 1 and check what is the maximum value of DPj plus Cji. Okay, so if we solve this problem using the naive operation or trivial operation, just by iterating for every j, then the time complexity will be of order of n square, right? And that what we want to optimize here. So to optimize it, we need to look at the recurrence carefully, right? Because it is nothing but equation of line if we transform it somehow. So basically dp of I equals to max of dp of j plus c j I, right? So what we can observe here, that if the cost function is linear, right? By linear, I mean it is a linear function of x. Okay, in only that case we can use CHT. If it is not so, we will use some other technique like divide and conquer or 1D, which will look after it. So if it is linear, then it is of form mx plus c. Okay, basically here it is the cost function, right? So it is dp of j plus mi plus c. So it is a linear. So it will be linear. We will see a question how cost function can be linear. Okay, here we are assuming the cost function is linear dependent on I. So it will look something like mi plus c and dpj. Okay, so when we are at j, okay, and we know the value of dpj, so it is something known to us, and c is also a constant. Okay, the only thing that we don't know is I, because it is something a futuristic value. When we come to I, then only we know the value of I. So if we don't know, we can take it as a variable, and whole equation can be transformed something like this: mx plus c dash, where c dash is dpj plus c, and it is the m. And what we can do, if in the case m is linear, okay, we can insert it to the, we can, if m is linear, we can insert it to the queue, and for every I, when we need to calculate the DPi, we can just do binary search to find the maximum or minimum value as required. Here we need maximum, so we'll find the maximum. Okay, so in any case, if m is not linear, we will use something called Chao Tree. We will see Chao Tree after this. Okay. So m should be monotonic. It is a case m should be monotonic. Okay, so when m is monotonic, then we can insert that line in order of 1. Okay, so insertion is in order of 1, and query for every I is order of log n. So the net time complexity becomes n log n, right? Because we need to fill every I, the net time complexity become order of n log n. Log n. And there are two conditions that should satisfy here. First one is cost function should be linear. So cost function should be linear dependent. Linear
And second condition is M should be monotonic. That is this, M should be monotonic. Okay. But M, if M is not monotonic, then we will see how Lee Chao Tree is a better data structure. Okay. बन जाएगा ठीक है तो आगे जाए उससे पहले कुछ क्वेश्चंस देखते हैं और एक बार कॉन्वेक्स शेल का वो कोड भी देख लेते हैं फिलहाल क्वेश्चन ही देखते हैं एक बार है ना तो बेसिकली यहाँ पे क्या है कि एक सीक्वेंस ऑफ नॉन नेगेटिव इंटीजर्स है उन्हें के पार्ट्स में सॉरी के प्लस वन पार्ट्स में स्प्लिट करना है सच दैट हाँ स्प्लिट करने का नहीं वो रूल क्या है कि कोई भी तुम जब सेगमेंट को स्प्लिट करोगे तो कुछ कॉस्ट होगा कॉस्ट ऑफ स्प्लिट होगा प्रोडक्ट ऑफ सम ऑफ एलिमेंट्स है ना इन ईच पार्ट है ना सो अगर तुमने स्प्लिट किया कुछ एरे को ए वन टू ए एन इन सो लेफ्ट का सम इनटू राइट का सम तो तुम्हें इस तरह स्प्लिट करना है टोटल सम को मैक्सिमाइज करना है ओके okay. नीचे एक्सप्लेनेशन भी दिया हुआ है एक एग्जांपल देख लो नहीं समझ में आ रहा था 4134023 फर्स्ट ऑफ ऑल इसने 4 और रेस्ट ऑफ द पार्ट को स्प्लिट किया तो पॉइंट्स से 4 इनटू रेस्ट का सम ऐसे ही फिर नेक्स्ट एरे को स्प्लिट किया तो इस तरह से ठीक है तो हर बार एक नया सब एरे जो बन रहा है उस पर जब स्प्लिट कर रहे तो लेफ्ट का और राइट का प्रोडक्ट सम का प्रोडक्ट क्वेश्चन समझ में आ गया ना सबसे पहले यस सर ठीक है तो सोचो इसके बारे में थोड़ा देर है ना फिर मैं बताता हूँ अच्छा वन थिंग मोर है ना यहाँ पे जो कॉन्स्टेंट्स है वो एन है 10^5 और के है 200 सबसे लास्ट वाला जो कॉन्स्टेंट है 29 पॉइंट्स का सो बेसिकली देख के लग रहा होगा कि एन लॉग एन इंटू के में शायद ना चले है ना लगता है नहीं चलेगा जैसे अगर एन लॉग एन इंटू के में करते तो नहीं चलेगा पर हम लोग यहाँ एन लॉग एन के में ही करेंगे ठीक है एन इंटू के में भी हो सकता है ना बट सी एच टी से एन लॉग एन इंटू के में तो ये पॉइंट्स और सब टास्क मत देखो ठीक है बेस्ट ऑप्टिमल आंसर फाइंड करने की कोशिश करो है ना चाहे वो एन स्क्वायर के है चाहे वो एन लॉग इन है तो जो भी है मतलब है ना कॉन्स्टेंट फुलफिल करने की कोशिश करना कॉन्स्टेंट थोड़े टाइट हैं आप शायद
अच्छा कोई n स्क्वायर इनटू k में बताओ सॉल्यूशन. तो तीन स्टेट बनो l r और k की, उसके अंदर ये स्टोर कर लेंगे कि l से r के अंदर अगर आवाज नहीं आ रही तुम्हारी. हेलो हाँ बोलो सर. मतलब थ्री स्टेट बना लेंगे l r और k के लिए. ओके तो हमें अगर l से r तक के इंडेक्स के बीच में k पार्टीशंस करने हैं तो हमारा आंसर क्या होगा. ओके l से r तक और ट्रांजिशन कितने होंगे इसमें सोचिए. वो भी n होंगे यार है ना. तो टोटल टाइम कॉम्प्लेक्सिटी n q k हो जा रहा है. k होंगे ना शायद ट्रांजिशन. L से R तो फर्स्ट कट तुम देखोगे ना. L से R तक में फर्स्ट कट किधर ले रहे हो, लेफ्ट से ले रहे हो या राइट से. तो बहुत बहुत टोटल तो वर्स्ट केस में पॉसिबिलिटीज होंगे ना. अगर तुम L पे लोगे L प्लस वन पे लोगे है ना तो टोटल तो n क्यूब किए जा रहा है शायद. तो ठीक है फर्स्ट ऑफ ऑल तो फिर n स्क्वायर k में ही फाइंड करने की कोशिश करो. उसके बाद फिर देखते हैं n log n कैसे होता है. हम लोग किसी भी आई पे जाएंगे ये देखेंगे लास्ट कहाँ पे हुआ और फिर वो लास्ट कट तक आने तक सोच चुका था. अच्छा तो एक बात सोचो आई पे तो क्यों जा रहे हो जब लास्ट कट ही फाइंड करना है. तो लास्ट कट को ही आई मान लो है ना. अच्छा है ना. हाँ ये भी कि हर एक पे जो मतलब हर एक आई पे फिफ्थ कट में क्या मतलब अगर वहां तक आने तक फिर पांच कट्स कर चुके हैं तो सर है. देखो स्टेट ऐसा बनाओ जैसे कि लास्ट कट आई पे ले रहे हो और प्रीवियस कट कहां तक था तो वो जे है ना. हाँ. समझ रहे हो. तो और फिर लीनियरली डिपेंडेंट फिक्स सम से लीनियरली डिपेंडेंट था और फिर ट्रांस तो टोटल स्टेट बने n इनटू k. अरे इसमें लेकिन ऑर्डर ऑफ कटिंग भी तो मैटर कर रहा है ना. मैं समझाता हूँ. हाँ एक सेकेंड देखो हाँ स्टेट्स क्या होंगे ना सबसे इम्पोर्टेंट चीज यही है. स्टेट डांस पहले एरे बनाता हूँ. अच्छा वैसे और किन्हीं को कोई आइडिया आ रहा है तो बताओ फिर तब तक है ना. देयर कैन बी मल्टीपल सॉल्यूशंस. और जब भी डायनेमिक प्रोग्रामिंग कोई भी प्रॉब्लम हो तो हो सकता है कि जरूरी नहीं है कि स्टेट फिक्स्ड ही हो. मतलब जिस वे से मतलब प्रॉब्लम सेटर ने स्टेट बनाया हो उसी वे में बनाना जरूरी हो. काफ़ी प्रॉब्लम्स में हम लोग अपने हिसाब से भी स्टेट बनाते हैं और उतने टाइम कॉम्प्लेक्सिटी में सॉल्व हो जाता है. ठीक है अप टू यू है ना. तुम कैसे स्टेट ले रहे हो बस तुम्हें यही है कि ऑप्टिमल होना चाहिए और कुछ नहीं. तो यार ठीक है. अब मैं स्टेट क्या कह रहा हूँ ना कि इसमें थोड़ा के कट्स हमें लेने हैं फिलहाल के लिए. फिलहाल के लिए मानो हमें कुछ जे कट्स लेने हैं. चलो के ही कट्स लेने हैं. ठीक है तो प्रॉब्लम है कि लास्ट कट कहाँ लोगे. ठीक है अगर लास्ट कट यहाँ पे लेते हैं तो सिर्फ लास्ट कट डिसाइड नहीं करेगा कि लास्ट कट के साथ सेकेंड लास्ट कट कहाँ पे था है ना. तभी ना इन दोनों का मल्टीप्लाई होगा. लास्ट कट अगर यहाँ पे लिया है तो इसका टोटल कंट्रीब्यूशन कितना गया इस कट का
वो सिर्फ अकेले ही ये कट डिसाइड नहीं कर सकता है, हमें पहले ये पता होना चाहिए कि ये कट कहाँ पे था, मतलब ये टोटल सेगमेंट वो कितना था, है ना। तो सेकंड लास्ट कट कहना भी गलत होगा, हो सकता है कि बहुत पहले ये कट बनाओ, बट हाँ सबसे राइट मोस्ट कट कहाँ था ये कहना सही होगा उस वक्त। तो लास्ट कट और सबसे राइट मोस्ट कट, ये दो चीजें पता होने चाहिए, है ना। तो लास्ट कट कह लो यहाँ आई पे लगा, आई पे लगा, और राइट मोस्ट कट इससे पहले कह लो जे तक था, यहाँ तक था, मतलब ये सेगमेंट के राइट में पूरा वो सेगमेंट था प्रेजेंट, ठीक है, जे प्लस वन टू एन, और हमने इस पर कट लगाया आई पे, है ना। तो लास्ट कंट्रीब्यूशन कितना गया इस कट का, लास्ट कंट्रीब्यूशन कितना हो जाएगा इसका सम और इसका सम, है ना। S1 is this and S2, तो S1 into S2 हो जाएगा टोटल कंट्रीब्यूशन, है ना। और इसे प्री कंप्यूट तो कर ही सकते हैं एनी केस में। तो अभी डीपी में कैसे हेल्प करेगा, ऐसे हेल्प करेगा कि से तुमने एक स्टेट बनाया डीपी आई जे, जे नहीं एक्चुअली में डीपी आई एंड के कहना सही होगा, है ना। तो बेसिकली जे यहाँ पे के को डिफाइन कर रहा है ना, लास्ट कट को डिफाइन नहीं कर रहा है, लास्ट कट पे तो ट्रेट करेंगे, तो इस जे और इस जे को अच्छा लगी लिखते हैं के, ठीक। तो के क्या है ना कि ऑलरेडी कितने कट लगे हुए थे, है ना, पहले से हम आई पे कट लगा रहे हैं लास्ट, और पहले से कितने कट, मतलब कितने टोटल पार्ट्स उसके बने हुए हैं, ठीक है। सो इम्पॉर्टेंट कि लेफ्ट मोस्ट कट कौन सा था, है ना, इम्पॉर्टेंट तो वही है। तो लेफ्ट मोस्ट कट पे इटरेट कर सकते हैं क्योंकि बहुत सारे पॉसिबिलिटीज होंगे ना, है कि नहीं। आई मीन हम मैक्सिमाइज करना है, तो मैक्स जे लेस देन आई डी पी ऑफ जे, हियर इट विल बी के माइनस वन प्लस कॉस्ट, कॉस्ट देखते क्या होगा, कॉस्ट एस वन इंटू एस टू होगा, कॉस्ट जे टू आई, देखो जैसे कि आई हमारा लास्ट कट है, मतलब कह लो कि राइट मोस्ट कट ही कह लो, क्योंकि लास्ट कट तो बेसिकली कहीं भी लग सकता था, पर हमने राइट मोस्ट ही लगाया है ना। तो कहीं भी लगाते तो वो मैटर नहीं करता, क्योंकि सेगमेंट अलग से बना हुआ है, ठीक है, तो वो मैटर नहीं करेगा, है ना। तो हम कह रहे ये राइट मोस्ट जो कट हमने लगाया अभी, तो जे भी तो राइट मोस्ट कट था। अगर इस कट से पहले का सिचुएशन देखें तो क्या था, मान लो के है कि इस कट के बाद टोटल कितने स्टेट्स बने, तो इस कट के बाद टोटल के स्टेट्स बने, तो जे क्या था, जे भी तो एक राइट मोस्ट कट था, तो डी पी जे के माइनस वन उस स्टेट को डिफाइन कर रहा ना, उस स्टेट को डिफाइन कर रहा। तो हम लोग इस सारे पे ट्रेट करेंगे, हो सकता है ये कंडीशन हो सकता है जे यहाँ पे हो, यहाँ पे हो, यहाँ पे हो, कहीं भी हो सकता है, हर एक पॉसिबिलिटी पे ट्रेट करेंगे। और कॉस्ट तो एस वन इंटू एस टू, यहाँ तक समझ में आया सर? इसमें ऑर्डर ऑफ कट मैटर नहीं करेगा, ऑर्डर ऑफ कट नहीं मैटर करेगा ना, क्योंकि पहले सेगमेंट बना हुआ है ना, मतलब ऑर्डर ऑफ कट मैटर करेगा यार, मतलब ये नहीं मैटर करेगा कि तुम राइट मतलब अभी राइट मोस्ट लगा रहे हो, हम कौन सा कट पहले कर रहे हैं एरे में, बिल्कुल मैटर करेगा, है ना। इसलिए तो वो डिफाइन कर रहा है ना कि आईथ आई पॉइंट पे जब कट लगा तो वो के सेगमेंट्स टोटल हो गए जब आई पॉइंट पे कट लगा, तो और आई राइट मोस्ट था। टोटल स्टेट को समझो पहले क्या है, स्टेट ये है ना कि आई पे तीन चीजें यहाँ पता चल रही है, स्टेट को देख के तीन चीजें हमें क्लियर हो जाएगी, वो ये कि आई पे कट लग रहा है लास्ट और राइट मोस्ट, ठीक। लास्ट कहो या ना कहो राइट मोस्ट कट लग रहा है, क्योंकि लास्ट कहना सही नहीं होगा यार, है ना।
सर अगर लेफ्ट टू राइट ट्रेवर्स कर रहे हैं तो लास्ट भी कह ही सकते हैं। हाँ ठीक है, वो भी सही है ना, मतलब कट का ऑर्डर मैटर बिल्कुल करेगा, पर तुम बात समझो ना, जब दो सेगमेंट्स बच चुके हैं तो तुम राइट वाले में पहले लगाए कि लेफ्ट वाले में लगाए, वो मैटर नहीं ना करेगा। मतलब अब पहले जब शुरू में आ रहे थे तुमने बीच से काटा है ना, अब उसके लेफ्ट वाले को पहले काट रहे हो कि राइट वाले को काट रहे हो, अब तो मैटर नहीं करेंगे, है ना, बात समझ रहे हो ना। तो ये कहना बिल्कुल गलत होगा कि हाँ अगर हमारे पास ऑर्डर ऑफ सीक्वेंस दिया हुआ है काटने का तो थोड़ा सा अल्टर नहीं कर सकते, कुछ कुछ पॉइंट को अल्टर कर सकते हैं, कुछ कुछ को नहीं कर सकते, पर चलो वो डिफरेंट पार्ट है। नहीं सर, जैसे मैं कहता हूँ जैसे हमारे पास गिवन रह रहा है, हमें इसे चार पार्ट्स में डिवाइड करना था, मतलब तीन। ओके आवाज नहीं आ रही तुम्हारी, एक सेकंड। अगर मेरा आवाज आ रहा ना, मतलब सर आ रहा है आपको आवाज? अच्छा अच्छा ठीक है, आई थिंक नेट प्रॉब्लम है शायद। हेलो। हाँ हाँ बोलो। हाँ सर, मतलब जैसे हमें चार पार्ट्स में डिवाइड करना है, मतलब तीन कट मारने हैं, तो अगर हम सबसे मिडल वाला कट पहले मारें वो हमारे लिए बेनिफिशियल होगा बिल्कुल हमेशा। हमेशा, हाँ वही तो बोल रहा हूँ, ये मिडिल पे मारोगे फिर इस दोनों की जब बारी आएगी तो ये मैटर नहीं करेगा कि इसको पहले मार रहे हो या इसको पहले मार रहे हो, है ना, ये तो क्लियर हो ना। हाँ सर। मैं वही बोल रहा था, प्योरली सीक्वेंस मैटर नहीं कर रहा, बट तुम यहाँ रिकर्सन को देखो ना, आई मीन इसका कोई रिलेशन नहीं है इस चीज़ से, आई थिंक, है ना, समझ जाओगे मैं क्या कहना चाह रहा, कि आई इज द राइट मोस्ट कट था, ठीक है, फाइनल एरे में राइट मोस्ट कट था, ठीक है, सिर्फ राइट मोस्ट कट डिसाइड नहीं करता है, इससे पहले जो सेगमेंट था राइट मोस्ट सेगमेंट, आई थिंक जे को कट ही कहना गलत है, ठीक है, बेटर होगा कि मैं कहूँ कि ये राइट मोस्ट सेगमेंट कौन सा था, ठीक है, तब शायद अच्छे से क्लियर हो जाए। करंट सेगमेंट का लेफ्ट मोस्ट पास। ये जो सेगमेंट है ना टोटल, ये देखो लास्ट में जब कट लगा आई राइट मोस्ट पार्ट पे, तो क्या हमें उसमें जानना था कि आई पे कट कहाँ लगा, मतलब आई पे कट जो है वो कहाँ पे है, और वो सेगमेंट कौन सा था लास्ट वाला, एंडिंग सेगमेंट कौन सा था। तो हम जब भी कट लगा रहे आई पे, ठीक है, ये तो ये भी मैटर करेगा और ये भी मैटर करेगा कि इसके इधर का मिनिमम क्या है, क्योंकि देखो ना आई थिंक फिर वो एक रिकर्सन बन जाएगा ना, क्योंकि हमें उसका फिर उसके बाद का मैक्सिमम देखना है। देखो बता रहा हूँ, आई पे कट लगा, ठीक है, और ऑलरेडी के आई पे कट लगने के बाद टोटल के पार्ट्स बन जा रहे हैं, ठीक है, तो डी पी आई के उसे बता रहा है। अब ये मैक्सिमम कैसे करेंगे, तो मैक्सिमम ऐसे करेंगे कि हर एक जे पे ट्रेड करो, फर्स्ट ऑफ ऑल जे क्या है, जे हमारा लास्ट सेगमेंट था जब कट लगा, तो ऑब्वियसली पता है जे को तो लेफ्ट में ही होना है, राइट में तो हो नहीं सकता है ना, राइट में कैसे होगा, तुम्हें सोच के देखो। ओके बात समझे, और कोई ऐसा सोच रहा है कि राइट मोस्ट पे क्यों कट लगा रहे बार बार, लेफ्ट पे क्यों नहीं लगा रहे, तो उसका ये सिंपल बात है ना कि रिकर्सन में हो जाएगा, देखो क्योंकि जब हम इसका कैलकुलेट कर रहे हैं ना इस पार्ट का, तो अगर यहाँ कोई कट लगना था और वो ऑप्टिमल था तो वो हो गया होगा, क्यों, क्योंकि डी पी जे के माइनस वन क्या डिसाइड कर रहा है कि जे माइनस वन पे जब कट लगाए और के माइनस वन पार्ट्स बन गए, तो वो उसके लिए तो वो भी तो इटरेट किया ही होगा ना, फिर अगर ऐसा दिखाऊं तो उसके लिए भी वो इटरेट कर ही चुका होगा कि यहाँ पे उसका मतलब कट है, जैसे कि ये इसके लिए हम लोग जे पे इटरेट किए थे, जे भी किसी के पे ट्रेड किया होगा ऐसे करके, है ना, तो सारे कंडीशन कहीं ना कहीं हमें पता चल जा रहे हैं, और इनका जो भी मैक्सिमम हो रहा है हम लोग यहाँ पे स्टोर कर रहे हैं, फिर इनका जो मैक्सिमम हो रहा है यहाँ स्टोर कर रहे हैं, और फाइनल आंसर क्या होगा, डी पी एन के, है ना, के मतलब जो क्वेश्चन में किए है ना, डी पी एन के, ठीक है। नो डी पी एन के नहीं होगा, सॉरी सॉरी सॉरी, डी पी आई के होगा फॉर एवरी आई वन टू एन जो भी मैक्सिमम है, जो वो लास्ट कट था, हाँ सॉरी, तो क्लियर है सर। हम लोग कोई एक कट कर रहे हैं तो पिछला कट से लेके वहां तक उसका लेफ्ट सेगमेंट हो गया, और राइट सेगमेंट हमेशा हम उस कट से लेके पूरा एंड तक ही देख रहे हैं। तुम्हें ऐसा लग रहा है कि सब लोग हमेशा राइट पे कट करते जा रहे हैं, नहीं मिड पे कर रहे, फिर राइट पे कर रहे, फिर राइट पे कर रहे, नहीं मतलब मुझे ये डाउट हो रहा है कि जैसे हम ये जो अभी जो राइट वाला रेड लाइन है वहां पे कट मारा, और हम ये जे से लेके आई तक उसका लेफ्ट सेगमेंट बन गया, जो राइट सेगमेंट है वो आई से लेके एंड तक आ रहा है, आई से लेके एंड तक ना आए वो कैसे कंसिडर हो रहा है? आई से लेके एंड तक अगर नहीं आएगा तो फिर नंबर ऑफ कट्स बढ़ेंगे कैसे, पार्ट्स बढ़ेंगे कैसे, तुम ही सोचो ना,
फिर तो उतने को उतनी ही रह जाएगा ना, अच्छा है ना। हाँ सब मतलब ये क्या बोलते हैं, कोई एक कट का वैल्यू तब ऐड हो रहा है जब दूसरा कट आ रहा है उसके बाद। हाँ बिल्कुल। हाँ तो समझ। सो कॉस्ट क्या होगा, अब सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि बताओ कॉस्ट कितना, मतलब टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगा कॉस्ट जे आई फाइंड करने का। सर एक बार रिकर्जन रिपीट कर रहा हूँ, क्लियर नहीं हुआ आपका। ओके फर्स्ट ऑफ ऑल देखो, फर्स्ट ऑफ ऑल अब तुम्हें बताओ क्या थॉट आ रहा है, आई मीन तुम्हें क्या लग रहा है कैसा स्टेट बनना चाहिए था। आई मीन कभी कभी होता है ये डीपी में। डिवाइड एंड कॉन्कर टाइप का लग रहा है मेरे को, कि हमें एक कोई भी सेगमेंट दी जाएगी, हम उसका मिडल मोस्ट देखेंगे कि सबसे बेनिफिशियल मिडल वाला कट कौन सा है, और फिर बची हुई सेगमेंट में रिपीट करेंगे, मतलब उनको दो सेगमेंट डिवाइड करके। पर शुरू में कैसे पता कर लोगे कि वो मिडिल कट बेनिफिशियल है कि नहीं। मतलब कि हाँ वही, वो इसीलिए तो सर कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ रही थी मेरे वाले में भी। वही ना, शुरू में तो डिसाइड नहीं होगा आई थिंक, तुम्हें हर एक कट लगा के देखना पड़ेगा मिडिल पे जो शायद सही ना हो, और मिडिल हर एक कट पे ट्रेड करना कहीं ना कहीं सही है भी नहीं ना। ओके सो अगर ऐसे कट से समझ नहीं आ रहा है तो एज्यूम कर लो कि यार देखो हम समझ रहे, तुम सोच रहे हो कि प्रीफिक्स लेंगे और प्रीफिक्स वन से लेके आई तक में टोटल जे पॉसिबिलिटीज ऑफ मतलब जे पार्ट्स में डिवाइड करने का क्या मिनिमम हो सकता है, तो वैसा अगर सोच रहे हो ना तो प्रॉब्लम क्या होगा हम बता रहे हैं। प्रॉब्लम होगा कि फिर और कोई मेथड नहीं है शायद, ऐसा अगर करने की कोशिश कर भी ले तो आई डोंट थिंक कि तुम्हें फिर दो जे और के पे ट्रेड करना पड़ जाएगा, क्योंकि सिर्फ जे देख के तो बता नहीं पाओगे। अगर ये हम प्रीफिक्स ले ले और सिर्फ जे पे यस ट्रेड करें सर तो हमें नहीं लगता कि वैसा कोई मेथड एग्जिस्ट सच में वही करता है। सर, एक काफी सिंपल मेथड है पर वो ओ ऑफ एन क्यूब के हो जाएगा। हाँ बताओ बताओ। उसमें ये है कि मतलब टोटल ओ ऑफ एन स्क्वायर के स्टेट्स है, जिसमें एन स्क्वायर में हम सारे सब एरेस देख रहे हैं, ठीक है, और हर एक सब एरे से ट्रांजिशन करने के लिए उसमें से उस सब एरे में से कोई एक पॉइंट पे ब्रेक करके दो अलग सब एरे बन जाएगा, और एक एक सेकंड आवाज नहीं आ रहा था, अच्छा नेट मतलब शायद। हाँ अब फिर से बोलो। जैसे टोटल ओ ऑफ एन स्क्वायर के स्टेट्स है, या जिसमें एन स्टेट्स क्या स्क्वायर है, स्टेट्स। एन स्क्वायर मतलब सारे सब सेगमेंट्स है, मतलब एक एल से लेके एक आर तक उस ओके एरे ओके में, उसमें ओके उसमें अगर के कट्स लगाना है तो मैक्सिमम क्या वैल्यू मिलेगा। और तो ही तो स्टेट हो गया आई जे के है ना। हाँ आई जे के, और आई मतलब आई से लेके जे तक का की मतलब सेगमेंट है, उसमें आप तो अपने को एक के बार कट्स मारना है। ये आई है ये जे है, इसमें तुम्हें टोटल से के कट्स मारना है, तो हाँ तुम्हें तो ऐसे ट्रेड करना पड़ेगा फर्स्ट कट यहाँ हाँ लेफ्ट मोस्ट कट यहाँ तो या एन क्यूब हो यहाँ जाएगा, ये एन क्यूब के हो जाएगा, एन पर ये समझने में सिंपल है। पावर 4 हो जाएगा आई थिंक। एन एन नहीं क्यूब नहीं के एन क्यूब के हाँ एन एन क्यूब के क्यूब हो जाएगा, एन स्क्वायर स्टेट्स है और हर एक का ट्रांजिशन ओ ऑफ एन हाँ है। एन स्क्वायर के स्टेट्स है और ट्रांजिशन एन है एन क्यूब की है ना। स्टेट्स कितने एन स्क्वायर के और ट्रांजिशन एन टोटल हो जाएगा एन क्यूब के, तो बड़ा सिंपल सा है ये है ना। एन क्यूब के हाँ सबसे पहले यही दिखता है और शायद एक टेस्ट कोई चल भी जाए मेरे ख्याल से है 11 नंबर का और ये 50 11 ये भी शायद आई थिंक सब टास्क 3 तक पॉसिबली चल नहीं 3 नहीं चलेगा शायद, एन क्यूब 4 हो जाएगा शायद फिर ना, सब टास्क 2 तक चल जाए और कोई मेथड इसका हो सकता है। देखो मेरे को नहीं लग रहा है कि सच्ची में और कोई मेथड है इन स्क्वायर के में करने के लिए है ना, बिना ये मेथड के, मतलब जो मैं मेथड बता रहा हूँ थोड़ा सा हो सकता है समझने में प्रॉब्लम हो, क्योंकि हम लोग जितना भी डीपी करते हैं उसमें हमेशा अधिकतर केस में प्रीफिक्स लेते हैं है ना, इस केस में हम लोग प्रीफिक्स नहीं ले रहे हैं, लास्ट सेगमेंट ले रहे हैं और कट ले रहे हैं, तो थोड़ा सा
होगा, बट बिलीव मी थोड़ा देर सोचोगे तो समझ में आ जाएगा, है ना। तो थोड़ा सुनिए, फर्स्ट ऑफ ऑल कॉस्ट देखो, ठीक है, कॉस्ट कैसे फाइंड करना है। तो कॉस्ट क्या होगा, सम वन इंटू सम टू, ओके, और सम वन सम टू क्या है, तो ये देखो सम वन ये है ना और सम टू ये, तो क्या हो जाएगा बेसिकली, आई जे को देख के बोलो तो सम टू का वैल्यू क्या होगा, पी एन से पी एक प्रीफिक्स है तो पी एन माइनस पी आई, और ये हो जाएगा पी आई माइनस पी जे, ठीक है। तो सम वन क्या होगा, पी एन माइनस पी आई, ओके, और ये होगा पी आई माइनस पी जे, यहाँ तो कोई डाउट नहीं होगा कॉस्ट फंक्शन में। तो फिर कुछ लग रहा है सी एच टी वाला कंडीशन सेटिस्फाई हो रहा है ना, शायद कहोगे नहीं होगा क्योंकि फिर अब आई के तो उसमें आ गया ये, है ना, क्या कहते हैं, स्क्वायर में आ गया। और एक चीज़ और, हाँ, जरूरी नहीं है कि आई ही हो, यहाँ पे मैंने क्या कहा था एम आई, है ना, तो यहाँ पे आई समझ लो ये पी आई आई डैश है, ठीक है, ओके, जहाँ जहाँ पे हम आई पुट करते हैं वहीं बस पी आई पुट कर देंगे, कोई ऐसा थोड़ी ना है, हमें तो पुट ही ना करना है उस लाइन पे वैल्यू को। तो प्रॉब्लम ये है ना शायद कि यहाँ पी आई स्क्वायर हो जाएगा मल्टीप्लाई करने पे, देखते हैं, तो उसे अगर एक्सपेंड करें तो पी एन पी आई माइनस पी आई स्क्वायर, माइनस पी एन पी जे प्लस पी आई पी जे, ओके, सबको सही लग रहा है ना, पी एन कॉन्स्टेंट है, लीनियरिटी, बट यहाँ पे बस एक क्वाड्रेटिक टर्म आ गया, और यहाँ पे जे के फंक्शन में है तो वो तो हम लोग कैलकुलेट कर ही लेंगे जब जे पे पुट करेंगे तो, और यहाँ पी आई पी जे यहाँ पे भी लीनियर, ठीक है, इन्हें कॉमन ले सकते हैं इस पी आई को और इस पी आई को, बट ये पी आई स्क्वायर द्वारा से क्या करे होता, कौन बताएंगे ऐसा क्या करना चाहिए। मैंने तो कहा था कि लीनियरिटी होना चाहिए, अगर इसे एक्सपैंड करें मतलब क्वाड्रेटिक फॉर्म में लिखे तो पी आई स्क्वायर प्लस पी एन एन प्लस पी जे, पी आई माइनस पी एन पी जे, ओके, जे वाले टर्म्स तो हमें पता होंगे उसी वक्त डाल सकते हैं, बस ये तो लीनियर हो भी रहा है तो ये हो जाएगा एम एक्स, अगर ऐसे लिख दो इसे, ये हो जाएगा एम एक्स, ये हो गया एक्स और ये हो जाएगा सी, बस इस टर्म का क्या करें हम, है ना, ये एक्स स्क्वायर वाला टर्म जो आ रहा है इसका क्या करना चाहिए, कौन बताएगा मतलब इसको कैसे मतलब हटाए, सोचो देखो एक बार क्या करना चाहिए। सर इसको ऐसा मान सकते हैं कि ये अगले में ऐड होगा तो उसके लिए कांस्टेंट बन जाएगा। ओके, हमें डीपी आई के फाइंड करना है और ये मतलब इस कट के लिए तो एक वैल्यू है पी आई स्क्वायर, अगले कट के लिए तो ये कांस्टेंट बन गया ना पिछले कट का, पता नहीं, मैं श्योर नहीं हूँ। अच्छा मैं बता रहा हूँ, ओके, एक बात और, हाँ डीपी के इसके लिए तो कोई प्रॉब्लम है नहीं, यहाँ तो पहले एक्सप्लेन कर चुका हूँ, अगर इसको कांस्टेंट की कॉस्ट को इसको अगर ऐड भी कर दे डीपी वैल्यू को तो क्या ही इस वो तो प्री कंप्यूटेड है ना, के माइनस वन है तो प्री कंप्यूटेड होगा, के तो है नहीं, के होता भी तो क्या ही वो प्री कंप्यूटेड ही होता, तो डीपी का जो वैल्यू है जे पे, डीपी जे कह लो फिलहाल, तो वो उसे भी अगर ऐड कर दे तो सी डैश, ठीक है, कोई दिक्कत तो है नहीं उससे, थोड़ी देर पहले एक्सप्लेन किया था ये, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ये दोनों मिलकर सी हो जाएगा, यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं, ये टर्म बस आ गया, तो सच्ची में ये टर्म कुछ प्रॉब्लम क्रिएट करेगा क्योंकि अब देखो क्योंकि यहाँ जे और आई मिलके नहीं, मतलब एक साथ वाला टर्म नहीं है, ऐसा नहीं कि पी आई स्क्वायर पी जे है तुम्हें दिक्कत होगा, अगर सिर्फ आई का टर्म आ रहा है तो उस केस में तो तुम्हें कुछ करना ही नहीं है, उसको निकाल दो, सिर्फ इस पर ध्यान दो, समझ रहे हो बात, उस केस में कुछ करना ही नहीं है ना, क्या ही करना बताओ, इवन तुम पी एन पी आई को भी निकाल सकते थे,
है ना, तो हमें नहीं निकाला, कांस्टेंट की तरह काम कर रहा है, कांस्टेंट की तरह काम कर रहा है ना, तो हमें जो अगर मैक्सिमाइज करना ही है पिछले पे डिपेंड तो ये तो, निकल हाँ, रहा ये तो निकल जाएगा इस ब्रैकेट से, है ना। इवन हम बता रहे हैं ना कि ये तो निकलेगा ही निकलेगा, मैं कह रहा हूँ कि तो इसे निकाल सकते हैं, इसे भी निकाल सकते हैं, इसका भी क्या ही जरूरत है, है ना। पी आई पी एन को ये भी निकल सकता है, बाकी अब कुछ नहीं निकल सकता है ना। तो शायद मतलब कोई भी सिर्फ आई का टर्म हो तो निकाल देंगे, कांस्टेंट टर्म है तो निकाल देंगे, है ना। जिसमें जे ना वो से हटा निकाल देंगे, जे नहीं तो हटा देंगे। तो अब क्या बन जाएगा, ये एक लाइन बन जाएगा, सी एच टी यूज कर सकते हैं, लाइन ऐड कर सकते हैं, है ना। तो अगर लाइन बन गया तो इस सिर्फ के वाले के लिए, एक पर्टिकुलर के लिए पूरा डीपी फिल करने के लिए क्या होगा टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, पर्टिकुलर के लिए, फॉर इच के, नीचे लिखता हूँ, ठीक है देखो, हाँ तो फॉर इच के क्या होगा, के लिए ऑर्डर ऑफ कितना होगा बताओ, एन लॉग एन, ओके कूल, एन लॉग एन, और कंप्लीट क्या हो जाएगा, के इन टू एन लॉग एन, लास्ट टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या आएगा, ऑर्डर ऑफ एन के लॉग एन, है ना। यही सबसे ऑप्टिमल है, हालांकि मैंने, मेरे को नहीं पता है ना, बट शायद ऑर्डर ऑफ एन के में भी हो सकता है ना, यूजिंग सम मोर एडवांस ऑप्टिमाइजेशन, दैट्स व्हाई कॉन्स्टेंट थोड़े से टाइट है ना, बट एन के लॉग इन, शायद एन के लॉग इन में भी चली जाएगा, कितना है कॉन्स्टेंस, एन ए 10 टू द पावर 5 है और 200 है, तो चल जाना चाहिए, चल जाना चाहिए ना। टाइम कितना है, 2 सेकेंड है, थोड़ा टाइट है, कह नहीं सकते, अगर 50 होता के तो चली जाता, 200 है, एड कोडर का सर्वर हो जाएगा तो चल जाएगा, बट ये शायद आईओआई का प्रॉब्लम है, या फिर हाँ शायद आईओआई का ही प्रॉब्लम है, तो कह नहीं सकते, मतलब ठीक कोई नहीं है ना। तो समझ में आ गया ना ये, मतलब सी एच टी को कैसे यूज करते हैं, लाइंस कैसे बनाते हैं, आई का सिर्फ टर्म हो तो उसे कैसे निकाल देना है, जे आई के साथ में। और एक बात बताते हैं है ना, जो शुरू शुरू में मेरे को होता था प्रॉब्लम है ना, मेरे को पहले के अभी भी होता है कभी कभी, क्योंकि जितना इजी है ना बोल देना कि हाँ ये प्रॉब्लम है, ये सी एच टी है, ये लाइंस है, ये ऐसे है, वैसे है, वो रियल कॉन्टेस्ट के टाइम में नहीं होता उतना ईजी, ठीक है। लाइंस दिखते ही नहीं है, है ना, कहाँ डी पी, कहाँ ज्योमेट्री है ना, कोई रिलेशन ही नहीं पता चलता उस वक्त में कि स्लोप क्या ले, एक्स क्या ले, सी क्या है, क्या बाहर निकाले, है ना। तो क्योंकि यहाँ तो डी पी स्टेट ही खुद इतने टफ थे, है ना, डी पी स्टेट तक आने में शायद रियल कॉन्टेस्ट में टाइम लग जाए, तो फिर लाइंस सोचना तो दूर की बात है। तो क्या कह रहा हूँ ना कि देखो, एक हिंट देता हूँ, उस केसेस में ना अधिकतर मैंने देखा है कि सी एच टी यूज़ होता है, हिंट ये है ना कि कभी कभी ना डी पी के जो स्टेट्स होते हैं वो दो टर्म्स के मिक्सचर होते हैं, और एक टर्म मोनोटोनिकली इंक्रीज करता है और एक डिक्रीज करता है। जैसे कि इस एरे में फिलहाल के लिए एग्जांपल देता हूँ, तो अगर तुम्हें डी पी आई फाइंड करना है ना, तो तुम डी पी जे पे ऐसा होगा कि तुम इटरेट कर रहे होगे, ठीक है, वर्स्ट टाइम टाइम मतलब नॉर्मल डी पी तुम्हें दिखेगा एन स्क्वायर में, और ऐसा कुछ होगा शायद, पता नहीं, कि ये जो वैल्यू आ रहा होगा ना, ये दो टर्म्स का मिक्सचर आ रहा होगा, से एक्स वन और एक्स टू, है ना, एक्स वन एक्स टू कोई यहाँ पे सिंगल वेरिएबल नहीं, कुछ भी हो सकता है, कोई अलग सा फंक्शन हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, कोई वैल्यू हो सकता है, या क्वेश्चन के वाइज कुछ भी, क्वेश्चन तो रियल वर्ल्ड के होते हैं, मतलब स्टेटमेंट दिया होता है, तो उसमें तुम देखोगे और तुम्हें ऐसा लगेगा कि हाँ हो सकता है कि जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ेंगे ना इस पॉइंटर को, जैसे जैसे लेफ्ट की ओर जाएंगे, तो ये मेरा इंक्रीज कर रहा है, और तुम देखोगे कि ये मेरा डिक्रीज कर रहा है, और यहाँ पे जरूरी नहीं मल्टीप्लाई होगा, हो सकता है एडिशन हो जाए, मल्टीप्लीकेशन हो जाए, हो सकता है कि और भी कुछ हो सकता है ना। बट तुम देखो कि जो दो टर्म का मिक्सचर है ना, तो एक तुम्हें ऐसा मतलब दिखेगा ना कि एक जो तुम्हारा वैल्यू है यहाँ पे डी पी जे का, अगर जनरली कहूँ तो जो डी पी जे का वैल्यू है ना, ये दो फैक्टर्स पर डिपेंड करता है, एक है एक्स वन और एक है एक्स टू, एक्स वन एक है एक्स टू, और
क्या हो रहा है ना, जैसे राइट में और एक्स वन के इंक्रीज करने पे डीपी जे भी इंक्रीज करेगा, इसके इंक्रीज करने पे भी ये इंक्रीज करेगा, ठीक है। मतलब बेसिक बात क्या हो रही है, जैसे राइट में जा रहे हो तो ये फैक्टर कुछ इंक्रीज डिक्रीज हो रहा है, बेसिकली इंक्रीज हो रहा है और ये फैक्टर डिक्रीज हो रहा है, जिस कारण से डीपी जे में तुम्हें ऐसा लगेगा कि फर्स्ट ऑफ ऑल ये तो देखो जब लेफ्ट में रहेंगे ना बहुत लेफ्ट में या कुछ ऐसा होगा, तुम्हें लगेगा कि पैराबोला बन जाएगा, है ना। तुम्हें पता नहीं फील सबसे पहले यही आएगा कि पैराबोला बन रहा है शायद, क्योंकि लेफ्ट में ये इंक्रीज हो रहा है और सर इसका इंक्रीजिंग टेंडेंसी धीरे धीरे घट रहा है, शुरू में बहुत ज्यादा है फिर घट रहा है, इसका कम है फिर इसका बढ़ रहा है, ऐसा पता नहीं कुछ तुम्हें दिखेगा और तुम्हें मैथमेटिकली शायद ये प्रूव भी हो जाए कि शायद टेंडेंसी घट रहा है बढ़ रहा है कुछ, है ना, डिफ्रेंशिएट वगैरह करके ये डिफ्रेंशिएशन भी इसका बढ़ रहा है घट रहा है कुछ भी। बट मैं ये कह रहा हूँ ना कि कितने लोग को लगता है ऐसा कंडीशन होगा तो ये पैराबोला बन जाएगा मतलब, और शायद हम लोग टर्नरी सर्च कर सकते हैं फिर यहाँ पे। क्योंकि पर्सनली मैंने डीपी ऑप्टिमाइजेशन ऐसे ही सीखा था, मैंने एक प्रॉब्लम देखा, उस प्रॉब्लम मेरे को लगा कि हाँ इस प्रॉब्लम में टर्नरी सर्च होगा, और मैं बहुत सोचा टर्नरी सर्च के बारे में, किया भी टर्नरी सर्च, फेल भी हुआ और फिर समझ में नहीं आया क्यों ऐसा हो रहा है, सेगमेंट्री भी सोचा कुछ सेगमेंट्री से कर लेते हैं, है ना, कि ऐसा कुछ करते हैं परसिस्टेंट बनाते हैं, एक्स आई के बेसिस में इंक्रीजिंग रखते हैं, एक्स टू को फाइंड करते हैं कि कहाँ पे इस दोनों का मिक्सचर जो है वो मैक्सिमम दे रहा है जैसे कि हम लोग करते हैं। बट क्योंकि आई पे ये डिपेंडेंट हो जाता है ना सिर्फ, तो ऐसा है नहीं कि एक्स आई एक्स जे जो है सिर्फ जे पे डिपेंडेंट है, तो नॉर्मली सेगमेंट भी बनाते और मैक्स फाइंड करते मीन, तो क्योंकि ये डिपेंडेंट हो जाता है तो बार बार इन्हें रेंज में चेंज करना इजी नहीं होता, कभी कभी तो लेजी प्रोपेगेशन से हो जाता है कि नॉर्मल असेसमेंट या नॉर्मल इंक्रीमेंट होता है तो हो जाता है, बट वो बहुत कॉम्प्लेक्स है और कभी बहुत केसेस में ऐसा नहीं होगा, है ना, बहुत बहुत क्या सारे केसेस में नहीं होगा ऐसा, है ना, कि तुम्हारा नॉर्मल इंक्रीमेंट या कुछ भी ऐसा करके सेगमेंट्री से बना लो या कुछ और डेटा स्ट्रक्चर से बना लो, है ना। तो आइदर तुम्हें ऐसा फील आएगा कि टर्नरी सर्च हो रहा है या तो तुम्हें लगेगा कि अब समझ लो कि सी एच टी यूज होने वाला है, ठीक है, कैसे भी करके लाइन्स ढूंढना शुरू कर दूँ, है ना। तो और हाँ, किनको लगता है कि ऐसा अगर है कि एक्स इंक्रीज कर रहा है फर्स्ट और फिर डिक्रीज कर रहा है तो उस केस में ये क्या बोलते हैं, एक पैराबोला बनेगा, सर मैंने उल्टा बना दिया, इस तरह होता पैराबोला बनेगा और हम इस पैराबोला का ये पॉइंट फाइंड करना है, टॉप पॉइंट फाइंड करना है टर्नरी सर्च यूज करके। सिर्फ थोड़ा इंट्यूशन आता है लेकिन एक दो बार ऐसे गलत हो चुका है तो ज्यादा, एक दो बार गलत हो चुका है ना, हाँ मेरा खुद गलत हो चुका क्योंकि ऐसे एक दो बार, क्योंकि मैंने भी टर्नरी से सोचा, लगा भी दिया, टाइम भी बर्बाद कर लिया और कुछ नहीं हुआ। तो हाँ ये तो मेरे को अब कंफर्म पता चल गया है कि सिर्फ फैक्टर्स देख के, कि फैक्टर्स कुछ मोनोटोनिक लग रहे हैं दोनों, ये सारे फैक्टर्स होते हैं मोनोटोनिक होगा तो तुम कहोगे कि हाँ इस डीपीजे के जितने फैक्टर्स है सारे मोनोटोनिक है, तो कहीं ना कहीं ये मोनोटोनिक तो नहीं होगा, बट फर्स्टली मोनोटोनिक होगा फिर डिक्रीजिंग होगा, पर ध्यान से सोचोगे तो ऐसा नहीं है, है ना। मतलब हम तो तुम्हें सिंपल एग्जाम्पल दे सकते हैं कि एक मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग फंक्शन है, एक मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग लाइन के केस में हो जाएगा बिल्कुल, अगर एक लाइन है इंक्रीजिंग और फिर एक डिक्रीजिंग तो इनको ऐड करोगे जब तो बिल्कुल ये मोनोटोनिक ही होगा, और पैराबोला के केस में भी हो जाएगा कि अगर मतलब पैराबोला नहीं सॉरी क्विक इंक्रीजिंग ऐसा कुछ है, इंक्रीजिंग ऐसा कुछ है और फिर इंक्रीजिंग ऐसा कुछ है, ऐसा कुछ है तो उस केस में शायद मोनोटोनिक बन भी जाए क्योंकि एक लाइन है, एक ऑलरेडी पैराबोला है तो उस केस में बन जाएगा, ठीक है फिर से पैराबोला। बट इतना ज्योमेट्री आई थिंक सोचना कॉन्टेक्स्ट में और रियल प्रॉब्लम में ढूंढना पॉसिबल नहीं होता है कि कहाँ पैराबोला बन रहा है, और उसमें एक दो फैक्टर्स तो होंगे नहीं, बहुत फैक्टर्स होंगे और वो फैक्टर सच में मतलब देख के कह नहीं सकते कि कैसे इंक्रीजिंग हो सकता है, कि कैसे भी इंक्रीजिंग हो मतलब, है ना। फॉर एग्जाम्पल फर्स्ट ऑफ ऑल कोई एक पोर्शन ले रहे हैं, है ना, कोई इंक्रीजिंग हो और कोई एक लाइन उस पॉइंट पे डिक्रीजिंग हो, ठीक है, तो कम डिक्रीजिंग हो तो इस कारण से टोटल जो इसका इफेक्ट आएगा वो इंक्रीजिंग आएगा, और किसी पॉइंट पे ऐसा हो सकता है कि ये कम इंक्रीजिंग हो और ये ज़्यादा डिक्रीजिंग हो, तो मतलब मल्टीपल ऐसे हो जाएंगे कि तुम्हारा जो लास्ट का जो तुम्हारा डी पी जे आएगा वो तुम्हारा कुछ ऐसा आ जाएगा वर्स्ट केस में, पहले इंक्रीजिंग फिर डिक्रीजिंग फिर इंक्रीजिंग फिर डिक्रीजिंग फिर इंक्रीजिंग फिर डिक्रीजिंग फिर ऐसा कुछ आएगा और फिर ऐसे डाउन हो जाएगा। तो तुम रफली तुम देख के कहोगे ना इसको कि हाँ ये पैराबोला बन रहा है, पर बताओ इस वाले स्लोप में टर्नरी सर्च लग सकता है कि ऐसा अगर होगा तो इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग, मतलब ओवरऑल तो बढ़ रहा है ना, लोकल मैक्सिमा पे फंस सकता है। हाँ लोकल की बात ही नहीं कर रहे ना, हमें ये फाइंड करना है तो कैसे करोगे ऐसा, तुम्हें अगर हमें ग्राफ दे दें और हम गारंटी दे तुम्हें कि हाँ एक ओवरऑल तो इंक्रीजिंग ही जा रहा है ये ग्राफ रफली, है ना, बट लोकली नहीं कह सकते हैं, हर छोटे छोटे रेंजेस पे ये डिक्रीज इंक्रीज कर रहा है, तो
शायद नहीं कर सकते हैं टर्नरी रिसर्च यूज, है ना, फंस जाओगे. इजी टेस्ट केस में तुम्हें विजुअलाइज हो जाता है कि हो जाएगा, बट हार्ड में नहीं होता. तो ठीक है, तो मतलब ये था कहने का कि कभी भी अगर प्रॉब्लम में ऐसा कुछ लगे कि हो रहा है, तो एक थॉट ऐसा आ सकता है कि हाँ ये हो रहा है, कि वहाँ पे कुछ सी एच टी जैसा कुछ लगेगा या डी पी ऑप्टिमाइजेशन होगा. और तो कुछ नहीं है. अगर ये नहीं यूज़ हो रहा है तो ग्रीडी ही होगा फिर, है ना, कुछ ग्रीडी होगा, कुछ मैच होगा, है ना, कुछ इजी सा होगा, और कुछ सेगमेंट्री वगैरह तो शायद ही हो, मेरे को नहीं लगता है ना. ऐसा नहीं कह रहे नहीं होगा, हो सकता है, क्वेश्चन पर पूरा पूरी डिपेंड करता है. बट मल्टीपल केसेस में तुम्हें ऐसे ही रहेगा कि इंक्रीजिंग वाला केस मिलेगा, जैसे कि अच्छा तो ये क्वेश्चन समझ में आ गया ना सबको? सर मुझे वो वाला पार्ट समझ में नहीं आया कि अगर m मोनोटोनिक नहीं है तो कैसे करेंगे. m मोनोटोनिक नहीं तो कैसे करेंगे, इसके लिए ली चाओ ट्री, तो ठीक है उस पे आते हैं. बट ये समझ में आ गया ना, m मोनोटोनिक हो तो कैसे करेंगे. हाँ और m मोनोटोनिक है यहाँ पे, आई थिंक सो. m क्या है, pj बिल्कुल मोनोटोनिक है ना, नॉन नेगेटिव था, और pj तो सब में है ना मोनोटोनिक. हाँ, तो मैंने कहा ना क्वेश्चंस जो होंगे ना वो 50% CHT बाइनरी डिवाइड एंड कॉन्कर से होंगे, और जो CHT से होंगे ना उसमें जो स्लोप तुम्हारा इंक्रीजिंग ऑर्डर में आएगा. और जब भी CHT यूज कर रहे हो कॉन्टेस्ट में, और जब तुम्हारा लाइन तुम डिसाइड करने जा रहे हो, और m अगर आ गया तुम्हारा मतलब क्या बोलते हैं मोनोटोनिक, तो समझ जाना कि हाँ CHT यूज हो रहा है शायद यहाँ पे, एंड लगाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर कॉन्स्टेंट फुलफिल हो रहे हैं. तो ये ठीक है, ये समझ में आ गया. अब नेक्स्ट क्वेश्चन, तो उससे पहले ली चाओ ट्री, ठीक है. तो इतना सबको समझ में अच्छे से आ गया ना, क्योंकि ली चाओ ट्री तो मतलब ऐसा है कि उतना इम्पोर्टेंट है नहीं, क्योंकि अधिकतर केस में मैंने कहा मोनोटोनिक होंगे, तो तुम्हें उतना लोड लेने का जरूरत नहीं है. तो अगर ली चाओ ट्री मतलब नहीं यूज़ पड़ेगा, मेरे को नहीं लगता ली चाओ ट्री यूज़ पड़ेगा. तो इतना समझ में आ गया ना, ये बहुत इम्पोर्टेंट था. इस समझ में सबको आ गया ना, एक बार बता दो अच्छे से. ये समझ में आ गया तो मैं मान लूंगा कि शायद CHT के बाकी प्रॉब्लम्स भी हो जाएंगे, है ना, बिग इशू नहीं है, स्टेटमेंट लेंथी हो सकता है बस. थिंक समझ में आ गया. हाँ यस सर. अच्छा ठीक है, आई थिंक ज़्यादा कारण बोरिंग लग रहा होगा थोड़ा, है ना. तो आई थिंक ली चाओ ट्री भी कुछ वैसा ही है, ज्योमेट्री वाला ही चीज़ है. तो आओ देखते हैं, मतलब है ना शॉर्ट में समझने की कोशिश करते हैं, है ना. यहाँ पे मतलब उतना दिमाग मत लगाना जितना पहले लगाए थे कॉन्वेक्स हल में, हर एक चीज़ों को एकदम बेसिक से देख रहे हो, क्योंकि वहाँ जरूरी था, ली चाओ ट्री में नहीं है जरूरी. ठीक है, समझ में आ गया, काम हो गया, एक तरह का डेटा स्ट्रक्चर है. ठीक है, वहाँ तुम्हें कुछ इतना बिल्ड नहीं करना, इतना कुछ मैथमेटिकल नहीं होना, लाइंस वगैरह नहीं ढूंढने, तुम्हें बस समझना है क्या है. बाकी तो तुम्हें ऑलरेडी समझ में आ गया कॉन्वेक्स हल कैसे बनता है अगर मोनोटोनिक हो तो. ठीक है, एक लाइन है, एक ग्राफ में फिर से एक लाइन है सिंपल सा, मैंने एक और लाइन ऐड कर दिया. और अच्छा वैसे बाय द वे बताओ, मैंने पिछले बार वो अपर हल बनाया था, तो सिंपली मिनिमम के लिए भी विजुअलाइज हो गया होगा आई थिंक, इसको अलग से बताने की जरूरत नहीं है कि इसमें नीचे हल बनेगा, है ना. यस सर. इसमें ऊपर ऐसे बन रहा था, है ना, मतलब ऐसा तो नहीं कहना चाहिए, ऐसे बन रहा था लाइन, इसमें ऐसे बनेगा, है ना, मिनिमम के लिए. तो ठीक है, m और c को नेगेटिव ले लेंगे तो भी बिल्कुल, एम आर सी को नेगेटिव ले लेंगे तो भी हाँ बिगेस्ट नहीं है वो. तो ली चाओ ट्री में क्या, बेसिकली एक लाइन था तुम्हारे पास, सिंपल एक ही लाइन था, ठीक है ना, और थोड़ा ध्यान से समझना मैं क्या बोल रहा हूँ. ठीक है, उसके बाद तुमने एक और लाइन ऐड किया, है ना, दो लाइंस हो गई. और अब बताओ कि मैक्सिमम कैसे फाइंड होगा, सिंपल हल यहाँ पे भी बन रहा है ऊपर का, ये ये है ना. ओके, ये सही है.
और मैं क्या कह रहा हूँ यहाँ पे थोड़ा सेगमेंटी का ट्री का रोल आ जाता है, सेगमेंटरी टाइप मतलब जो हम लोग करते हैं रिकर्सन में अंदर घुसते उस टाइप का। तो ऐसे कि हम लोग फर्स्ट ऑफ ऑल एक मिड लेंगे, ठीक है, हमारा एक मिड हुआ, और ये जो लाइन से ना पहले तो ये ओल्ड लाइन था, ठीक है, तो ये ओल्ड हो गया, और उसके बाद हमने ये ऐड किया तो ये न्यू लाइन है। मैं इसमें कंसेप्ट है ना, कंसेप्ट है डोमिनेटिंग लाइन का, है ना, बड़ा इंटरेस्टिंग कंसेप्ट है, ठीक है, समझना। डोमिनेटिंग लाइन क्या होगा ना, कोई भी एक सेगमेंट, जैसे कि एक सेगमेंट की, अच्छा हाँ एक और चीज, पिछले बार जो ग्राफ था वो इनफिनिट, एक माइनस इनफिनिटी से प्लस इनफिनिटी तक था, यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ पे सिंपली ये एक एल से आर के बीच का हम बात कर रहे हैं, रेंज फिक्स है जैसे कि सेगमेंट ट्री में होता, और ओवरऑल रेंज भी ज़्यादा हम नहीं ले सकते, यही लिमिटेशन है डीचो ट्री। तो हाँ, तो इस रेंज में अगर एक लाइन था पहले से, ओके ओल्ड लाइन था और एक ही लाइन था, फिर हमने नया लाइन ऐड किया, तो अब डोमिनेटिंग लाइन वो होगा ना, रूल कहता है कि अगर न्यू लाइन का जो मिड पे वैल्यू है वो ज़्यादा आ गया फॉर मैक्सिमम और अपर हल बेसिकली, तो ये डोमिनेटिंग लाइन बन जाएगा, और अगर कम आ जाता, इन केस अगर ऐसा होता कि ये हमारा ओल्ड लाइन था और ये हमारा न्यू लाइन है, तो इस केस में डोमिनेटिंग वापस से ओल्ड वाला ही रहता है ना, क्योंकि न्यू लाइन का वैल्यू जो है मिड पे कम है। तो प्रॉब्लम ये कहता है ना कि हमें हर सेगमेंट का डोमिनेटिंग लाइन ही फाइंड करना है, बस और कुछ नहीं, हर सेगमेंट का डोमिनेटिंग लाइन फाइंड करो, बस यही है ये चार्टरी और कुछ नहीं है, ठीक है। कैसे है, तो ऐसे है कि हमें जब डालना होगा ना, अब देखो इसका रोल कैसे आया, पहले से इसमें एक लाइन था, ठीक है, अब दो केसेस पॉसिबल है, फर्स्ट केस इस केस को पहले देख लेते हैं, इस केस में ये डोमिनेटिंग वापस से वही रह गया, ठीक है, तो इस केस में क्या हो सकता है कि एक ही तरफ, देखो कभी भी ऐसा नहीं होगा कि दोनों तरफ ही जाएगा, है ना, क्योंकि इसके अंदर तो जाएगा नहीं, इसके अंदर तो यही डोमिनेटिंग होगा या कोई और डोमिनेटिंग होगा, है ना, ये तो नहीं होगा, कन्फर्म बात है, यही कहीं होगा तो होगा डोमिनेटिंग, तो हमें राइट में जाना है, राइट रिकर्सन में घुसना है, लेफ्ट में नहीं घुसना है। और प्रीवियस एग्जाम्पल में अगर देखें तो कुछ इस तरह था, ठीक है, अब न्यू लाइन डोमिनेटिंग है, इस केस में भी हमें राइट में ही घुसना है ना, देखो डोमिनेटिंग से प्रॉब्लम नहीं है, ऐसा भी तो सकता था ना, क्योंकि डोमिनेटिंग है और लाइन कुछ इस तरह आ गया, है ना, तो उस केस में हम लोग फिर राइट में घुसते हैं, है ना, कभी ऐसा नहीं होगा दोनों तरफ जाना पड़ेगा, और रीजन भी बड़ा सिंपल है, क्योंकि इंटरसेक्शन एक ही तरफ होगा, तो जिधर इंटरसेक्शन उधर ही घुसना है, ठीक है। और हाँ, जब भी घुसेंगे ना तो डोमिनेटिंग लाइन को स्विच कर देंगे, अगर ये डोमिनेटिंग है तो इस रेंज का डोमिनेटिंग को स्वाइप कर देंगे और अंदर जाएंगे, और अगर नहीं तो फिर रहने देंगे उसको जो पहले था, और जिधर जाना उधर जाएंगे, जाना तो एक ही तरफ है, ये तो क्लियर बात है कि इधर इधर जाना है या तो इधर जाना है ना, इसमें तो कोई शक नहीं है, जिधर इंटरसेक्शन होगा उधर ही जाना, क्योंकि उधर ही वो डोमिनेटिंग होगा बेसिकली, है ना, ये क्लियर है, समझ में क्या बोलूं, डोमिनेटिंग लाइन क्या है बेसिकली, कि उस रेंज का मिड क्या वैल्यू है, ठीक है। अब देखो इससे क्या फायदा होगा, तुम्हें लग रहा होगा कि सही चीज तो नहीं है, क्योंकि हमने डायरेक्ट नोड में जाके अगर फाइंड करेंगे एक्स पे मैक्सिमम फाइंड करने का वैल्यू, तो गलत आंसर दे देगा, बात भी सही है, गलत आंसर सही में दे देगा। एक्चुअली मैम क्या करना है ना, नोड में फाइंड नहीं करना है, देखो जब भी हम लोग नोड पे घुसेंगे तो क्या होगा ना, मान लो ये पहला है, इसके बाद लेफ्ट राइट, एक्चुअली सर्कल्स बनाना गलत होगा शायद, क्योंकि तो रेंज है बेसिकली, तो पहला उसके बाद शायद, आई थिंक समझ गए ना क्या कहना चाह रहा हूँ, कि किसी एक ही तरफ घुसोगे हमेशा, है ना, तो फॉर एग्जाम्पल सफल हम लोग आए और हमारा पाथ रहा इस पे गए, फिर इस पे गए, फिर इस पे और इस पे, तो पाथ रहा ये, ठीक है, तो हमें क्या करना है, अपडेट तो कर दिया, नॉर्मल अपडेट जैसे होता है, उसका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी भी रहा लॉग इन, है ना, कोई दिक्कत नहीं। जब फाइंड करने जाओगे वैल्यू, तुम्हें लग रहा होगा कि ठीक है, तो पूरे लीफ में चलो जहाँ वैल्यू है, और एक्स अगर यहाँ पे आया, ये है अगर लीफ, तो इसका वैल्यू देख लो, यहाँ जो डोमिनेटिंग लाइन है उसका निकाल लो, वो होगा सही, तो गलत ऐसा नहीं होगा। जैसे कि अगर तुम्हें एक्स जब फाइंड करना है ना, तो तुम्हें पाथ से आओगे, उसका भी कुछ पाथ हो सकता है, फॉर एग्जाम्पल जैसे अपडेट के लिए
ये पाथ था, हो सकता है कि हमारा एक्स यहाँ पे हो, तो पाथ क्या होगा, फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ, फिर यहाँ, फिर यहाँ, फिर यहाँ, तो लाइक दिस, है ना। हमें सारे नोड का मैक्सिमम लेना, इसका मैक्सिमम, इसका मैक्सिमम, इसका मैक्सिमम, इसका मैक्सिमम, जो रिकर्सन में हम लोग पास करके ले लेंगे, और जो जो आंसर आएगा ना वो नेट मैक्सिमम होगा, मतलब उस वहाँ जो लाइन एग्जिस्ट करता है उसका, और इसका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी भी होगा लॉग एन, है ना, और अपडेट भी लॉग एन। ठीक है, देखो एक बात बताता हूँ कि अब इसे प्रूफ करने बैठ जाओगे ना तो शायद आई मीन कोई फ़ायदा नहीं होगा, हो सकता है अगर बैठ के सोचना तो सोचना खाली टाइम में, ठीक है, क्यों ऐसा हो रहा है, नहीं हो रहा है, बट सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है डोमिनेटिंग लाइन का और कैसे उसे अपडेट करते हैं, ठीक है, मिड के वैल्यू को देख के अपडेट करते हैं, और फाइंड का कि हम लोग जिस पाथ में जाते हैं वहाँ हर एक डोमिनेटिंग लाइन का वैल्यू निकालते हैं और टोटल का मैक्सिमम ले लेते हैं। ठीक है, ये कंसेप्ट इंपॉर्टेंट है, प्रूफ इंपॉर्टेंट नहीं है इसका। ठीक है, इसका कोड भी बहुत सिंपल है आई थिंक, है ना, बिल्कुल सेगमेंट ट्री की तरह ही कोड होगा, कुछ अलग होगा क्या शुरू में? अच्छा, इनिशियली क्या लाइन लोगे, इनिशियली अगर मैक्सिमम फाइंड कर रहे हो तो ये लाइन ले लेना माइनस इन्फिनिटी, और सी को कुछ भी ले लेना, फर्क नहीं, सॉरी माइनस इन्फिनिटी में एम इक्वल्स टू जीरो, स्लोप हो गया जीरो, और सी हो गया माइनस इन्फिनिटी, है ना, मतलब टू नेगेटिव वैल्यू। ठीक है, ये ले लेना एज अ मतलब बिल्ड में ले लेना, है ना, और सारे में यही डाल देना, ठीक है, शुरू में, तो और जब भी अपडेट करोगे सिंपली अपडेट करते ही जाना, ठीक है, कोई इशू नहीं है। ओके कूल, तो अब बताओ, हाँ ये समझ में आया डी चाओ ट्री, और इसका इम्प्लीमेंटेशन कितना ईजी है, मतलब आई थिंक मैं अपने कोड दिखाता हूँ, एक मिनट रुक जाओ, दोनों डी चाओ ट्री का और हल का, और हल, हाँ ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल डी चाओ ट्री बिल्कुल छोटा सा कोड है ना, आई थिंक ये नीचे तो प्रॉब्लम है, बेसिकली इतना ही सा कोड है, ओके, और वे क्लास के अंदर एक फंक्शन है एड लाइन जो सेगमेंट ट्री में होता अपडेट, और एक है फाइंड जो सेगमेंट ट्री में होता, है ना, फर्स्ट ऑफ ऑल बिल्ड कर रहे सारे वैल्यू पे एक कोई भी आई एक लाइन क्लास है जिसमें एम और सी है, ठीक है, तो कोई कभी भी लाइन को ऐसे ही बना लेना लाइन स्ट्रक्चर, और फिर एक वेक्टर हो गया मतलब सेगमेंट ट्री हो गया जो 4 × n का होगा टोटल, और मिनिमम मैक्सिमम क्या है द रेंज ऑफ सेगमेंट ट्री, और यही इसका डिमेरिट भी कहीं ना कहीं, -10^5 to 10^5 ले सकते हो, है ना, 10^6 में फेल कर जाएगा कन्फर्म, -10^5 × 10^5 तक चलता है, मतलब बिल्कुल एज कंडीशन है इसका, नॉर्मल सेगमेंट ट्री की तरह बिल्कुल, ठीक। उसके बाद एड लाइन में क्या करना है, नॉर्मल इंडेक्स लो हाई और लाइन जिसे ऐड करना है, डोमिनेटिंग चेक कर रहे हैं, अगर डोमिनेटिंग है तो स्वाइप कर रहे हैं, ठीक है, और जिधर जाना है फिर उधर जा रहे हैं, ठीक है, इस ये बस एक कोड ब्लॉक है ना, मेन लॉजिक तो समझ में आ गया तो खुद कोड कर लोगे, फाइंड के लिए भी वही कर रहे हैं, उस पर जो वैल्यू है वो फाइंड कर रहे हैं और मैक्सिमम लेते चल रहे किसी एक साइड, है ना, इधर लेफ्ट और राइट, ओके, सो एक बार मीन हेल भी देख लो, और सिंपली जैसे मीन हेल होगा वैसे ही मैक्स हेल भी होगा, ये थोड़ा सा बड़ा है ना, मतलब प्रॉबेबली थोड़ा तो बड़ा होगा ही, क्योंकि अब सोचो कि ये सिर्फ वो वाले केस का है जहाँ पे स्लोप्स ऑर्डर्ड वे में होते हैं, देखो इस वे में होंगे, है ना, डिक्रीजिंग ऑर्डर में होंगे या इंक्रीजिंग ऑर्डर में होंगे, है ना, और मीन हेल में तो स्लोप बेसिकली डिक्रीजिंग ऑर्डर में ही होंगे, क्योंकि हम लोग यहाँ पे मीन हेल फाइंड कर रहे हैं, वहाँ पे इंक्रीजिंग ऑर्डर में थे मैक्स में, मीन में डिक्रीजिंग होंगे, है ना, यू कैन विजुअलाइज इट, है ना, कि वो डिक्रीजिंग चल रहे हैं नीचे में, तो यहाँ पे भी वही है कि मिन एक्स और मैक्सिमम एक्स लेना होगा, बट यहाँ पे मिन एक्स मैक्स एक्स तो बहुत बड़ा और बहुत छोटा भी ले सकते हो, जैसे कि यहाँ पे देख लो -10^9 मैंने लिया जो तुम वहाँ नहीं ले पाते, ठीक है, वहाँ पे 10^5 के बाद वो फट जाता, और यहाँ पे 10^9 तक ले सकते हो, और 10^9 बहुत ज़्यादा है। उसके बाद इंसर्ट क्यू लिए डी क्यू लिए बेसिकली, है ना, लाइन्स का, और जैसे मैंने लॉजिक बताया तो उस लॉजिक के हिसाब से मैं इंसर्ट बैक कर रहा हूँ या इंसर्ट फ्रंट कर रहा हूँ, डिपेंडिंग कि वो सबसे मैक्सिमम है सबसे लोवेस्ट है, ठीक है, बेसिक सी बात है। और फाइंड तो बहुत इजी है ना, उसी क्यू में मैंने क्या किया, अपर बाउंड निकाला, उस लाइन को उठाया और उसे वैल्यू निकाल लिया, तो वो लॉजिक समझ गए तो कोड भी हो जाएगा, और सी एच टी का कोड बहुत नेट पे अवेलेबल है बहुत जगह, तो प्रॉब्लम नहीं होगा, और ली चाओ ट्री का भी अवेलेबल है, एंड दोनों में प्रॉब्लम नहीं होगा, ली चाओ ट्री तो काफ़ी ईजी था मैंने देखा अभी, इनकेस की अगर इनकेस मैं बता रहा हूँ, कभी कभी तो ऐसा हो सकता है कि सी एच टी में कॉन्वेक्स हल ना यूज़ करो, ली चाओ यूज़ कर लो, अगर कम है, अगर एक्स का जो वो है रेंज जो कम है उस केस में कर लो,
समझ रहे हो? यहाँ तक क्लियर है ना सबको? एक बार बता दूँ। यस सर। यस सर। ओके ओके, सो बेसिक मोटिव यही है सीएचटी का, है ना, लाइंस और कन्वेक्स सेल बनाना, है ना, लाइंस पे बिल्ड करना स्टेटमेंट को और कन्वेक्स सेल बनाना, डिवाइड एंड कॉन्कर ऑप्टिमाइजेशन, ठीक है। इसके बाद तो वही बचता है, हाँ, तो लीक आउट ट्री हो गया, ये भी हो गया, अब डिवाइड एंड कॉन्कर एंड क्वाड्रेंगल इनइक्वालिटी, बोथ थिंग्स आर वेरी इजी, ठीक है। सी एच टी में जितना टाइम लगा इसमें नहीं लगेगा, क्योंकि ये काफ़ी इजी है, कोड भी काफ़ी छोटा होता है और इसमें सब ऑब्जर्वेशन की बातें है ना, और क्वाड्रेंगल, ठीक है। तो एक अब मैं क्वेश्चन दे रहा हूँ, क्वेश्चन ही नहीं मतलब समझ लो कि प्रीवियस रिकर्सन टाइप है, देखो इसमें भी तो रिकर्सन वही रहेगा, ठीक है। डीपी ऑफ आई इक्वल्स टू, यहाँ पे मिन ले लेते हैं, ठीक है, मिन ऑफ डीपी ऑफ ए प्लस कॉस्ट तो चीज़ तो सेम लग रहा है, ठीक है, बस डिफरेंस क्या आ जाएगा अब ऑप्टिमल पॉइंट, ये ऑप्टिमल पॉइंट क्या है ना, बहुत सारे केसेस में मैंने जैसे बताया कि कॉस्ट फंक्शन लीनियर ही नहीं होगा, डिपेंडेंट ऑन एक्स, है ना, आई स्क्वायर आई की पावर क्यूब आ जाएगा, तो उस केस में कुछ नहीं कर सकते, है ना, बट हो सकता है जब वो नहीं हो तो कुछ और हो, ठीक है, और मोस्ट ऑफ द केसेस में तो मतलब ये होता ही है ना, ऐसा रेयर होगा कि जिसमें डिवाइड एंड कॉन्केर भी नहीं हो रहा है और सी एच टी भी नहीं हो रहा है, तो ये यहाँ पे कंसेप्ट आ जाएगा ऑप्ट आई का, ऑप्ट आई ना इज लोवेस्ट जे विच गिव ऑप्टिमल डीपीआई, ऑप्टिमल डीपीआई, समझ रहे इसका मतलब क्या है, बताता हूँ, अगर डीपीआई जब फाइंड करना है तो हम जब स्पीड रेट करेंगे जे पे फ्रॉम वन टू आई माइनस वन, तो हमें कोई एक जे मिलेगा जो ऑप्टिमल होगा, क्लियर, हो सकता है कि वो जे पे जो वैल्यू आ रहा है डीपीआई का, मान लो मैक्सिम मान लो मिनिमम फाइंड करना है, तो मान लो टू आ रहा है, बाकी सब में ज़्यादा आ रहा है, तो हो सकता है कि ऐसे मल्टीपल जे हो, यहाँ पे भी हो सकते हैं, यहाँ भी हो सकता है ना, ऐसा कुछ पॉसिबिलिटीज तो है, यहाँ पे भी टू आए, यहाँ पे भी टू आए, यहाँ पे भी टू आए, तो लेफ्ट मोस्ट है ना, आई मीन द लोवेस्ट जे, तो ये हमारा ऑप्टिमल हो गया, बाकी से मतलब नहीं, ये हमारा ऑप्ट हो गया, ये हमारा ऑप्ट आई हो गया, तो ऑप्ट आई क्या होगा, ये हो गया ऑप्ट आई, ठीक है, ये पॉइंट हो गया ऑप्ट आई इस आई के लिए, हर एक आई के लिए अपना अपना एक ऑप्ट आई होगा, है ना, और ऑप्ट आई का इंपॉर्टेंस भी यही है ना कि ऑप्ट आई पे जो वैल्यू होता है वो ऑप्टिमल होता है, देता हूँ डी पी आई इक्वल्स टू डी पी जे डी पी ऑप्ट आई, डी पी ऑप्ट आई प्लस कॉस्ट ऑफ ऑप्ट आई टू आई, ओके, ये सही बात है, ऑप्टिमल आई के लिए तो सेटिस्फाई हो रहा होगा, बाकी यही ऑप्टिमल मतलब जे है, तो अगर मैं ऐसा बोल दूं कि ऑप्ट आई जो है मोनोटोनिक है तो कुछ हो सकता है, मतलब कुछ ऐसा आ रहा है फील की हो जाएगा, अगर मैं बस इतना कह दूं कुछ नहीं इसमें अलग है, ठीक है, सब कुछ सेम रहेगा, रिकर्सन तो बिल्कुल सेम ही टाइप का रहेगा, है ना, मिन हो या मैक्स हो जाएगा फिर तो, मतलब मैं बस इतना कहा ऑप्ट आई जो है वो
अच्छा देखो डिक्रीजिंग तो होगा नहीं है ना, ये तो बात क्लियर कट है, किन्हीं को लगता है कि ऑपरेटर डिक्रीजिंग भी हो सकता है, तो ऐसे बताओ डिक्रीजिंग कैसे होगा? ये देखो ना, इसके लिए तो वन या वन छोटा होगा, तो फिर सबके लिए वन हो जाएगा ना, समझ रहे हो ना? ऑप्ट वन तो या तो वन होगा या तो जीरो होगा, है ना? और उसके बाद तो फिर अगर वन हो गया या तो वन ही होगा बेसिकली, सबके लिए फिर वो वन हो जाएगा, क्योंकि उससे छोटा तो कुछ है नहीं, तो डिक्रीजिंग कहने का कोई मीनिंग ही नहीं बनता है। तो ऑप्ट आई अगर नॉन डिक्रीजिंग है बेसिकली, मतलब नॉन डिक्रीजिंग हो सकता है नहीं, पर ऐसा होगा तो हम लोग यूज कर सकते हैं डिवाइड एंड कॉन्कर, है ना? सर तो अगर नॉन डिक्रीजिंग होगा तो हम सीधा सीधा ऑफ एन में नहीं कर सकते? कैसे कर सकते? हाँ बताओ। मतलब सर जैसे हमने करंट आई के लिए निकाल लिया, तो नेक्स्ट आई प्लस वन के लिए जब हम निकालेंगे तो हमें बस ऑप्ट आई से आगे ही तो बढ़ना है। ठीक है, तो ऑप्ट सबका मान लो ऑप्ट आई वन आता है, सबका वन वन वन, बट तुमको तो पता ही ना कि वन है, तो सबका फाइंड करने के लिए तुमको वन से एन तक तो इटरेट करना ही पड़ेगा ना। वन के लिए भी वन था तो वन से वन तक, टू के लिए भी वन है तो वन पे रुकोगे तो नहीं, टू भी चेक करोगे, थ्री के लिए भी टू थ्री दोनों चेक करोगे, सबके लिए चेक तो करना ही पड़ेगा आगे जाके, तुमको आगे जाना तो रोक नहीं सकते हो ना। आप पीछे रोक सकते हो, पीछे तुमको नहीं चेक करना है, आप सिर्फ पिछले के ऑप्ट आई से आगे तक चेक करेंगे, पर मान लो सबका वन आ रहा है तो उस केस में क्या करोगे? सर तो, शुरुआत में सबका ऑप्ट आई वन रख देंगे और फिर जैसे टू पे गया तो फिर बस अब हम लोग को ये चेक करना है कि उसका ऑप्ट आई टू हो सकता है कि नहीं, तो मतलब एज अ वो बाइनरी सर्च कर देंगे कि मतलब टू हो सकता है, और टू नहीं हुआ तो टू नहीं हुआ तो बाइनरी सर्च में कहीं भी नहीं आएगा, फिर थ्री पे जाएंगे, फिर सबके लिए थ्री चेक करना है तो टू थ्री दोनों चेक करना पड़ेगा अब तो, है ना? नहीं, टू थ्री दोनों क्यों चेक करना पड़ेगा? क्योंकि पिछले बार का, हाँ बोलो। टू अगर जैसे पहले सब में वन डाल दिया, इसे स्टैक में स्टोर कर लिया कि सब में वन है, और फिर हम टू पे गए, टू पे जाने के बाद हम ये पहले तो स्टैक का जो टॉप एलिमेंट है उसका लेफ्ट मोस्ट पे देखेंगे कि मतलब उससे बेटर है कि नहीं, तो सीधा ही पॉप कर देंगे अगर लेफ्ट मोस्ट वाला से हुआ, और जो चेंजिंग एलिमेंट है वहाँ पे बाइनरी सर्च कर लेंगे। मतलब उस आई के राइट बाइनरी सर्च करोगे कि आई उसका ऑप्टिमल है या नहीं, ऐसा कुछ बोल रहे हो क्या? चलो जैसे सब में वन डाल दिया, फिर जैसे हाँ, जैसे राइट में जा रहे हैं वो ऑप्टिमल। अभी बताओ, जैसे मैंने सब में वन डाला फर्स्ट ऑफ ऑल, ठीक हाँ, मान लो यहीं तक है हमारा एरे, ठीक है यहाँ तक वन डाल दिया, अब बताओ हाँ, फिर इस पे आए, हाँ टू पे गए, फिर हम लोग को ये देखना है किसके लिए ऑप्टाइट टू हो सकता है क्या, तो हम बाइनरी सर्च कर लेंगे कि मतलब इस पे बाइनरी सर्च करोगे ना, इसको इस हाँ, इस पे बाइनरी सर्च कर लेंगे कि पहला एलिमेंट जिस पे जिसका जिसके लिए 2 बेटर है 1 से। ओके, एक्चुअली इट इज 1D1D ऑप्टिमाइजेशन, है ना? इसी को 1D1D कहते हैं, बट ओके प्रॉब्लम है, एक प्रॉब्लम ये है कि बाइनरी सर्च कैसे करोगे, मतलब तुम्हें थोड़ी ना पता कि, मैं बता रहा हूँ तुम्हें थोड़ी ना पता कि अगर हाँ ये तो पक्का है कि टू अगर इसके लिए ऑप्टिमल हो, पर ये तुम कैसे कह सकते हो कि अगर के ऑप्टिमल है किसी आई के लिए तो के माइनस वन, मतलब यहाँ तक सारे इंक्रीजिंग ऑर्डर में आ रहे थे कि ये थोड़ा और ऑप्टिमल हो रहा है, ये थोड़ा और ऑप्टिमल, ये थोड़ा और ऑप्टिमल, समझ रहे हो ना? वन से के तक जब आए तो ऐसा तो थोड़ी ना कि थोड़ा और ऑप्टिमल और ऑप्टिमल, ऐसे समझ रहे हो ना? तो वहाँ आता है क्वाड्रेंगल इनइक्वालिटी, उस पर आते हैं फिर, बट यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है ना, ऐसा कुछ क्वाड्रेंगल नहीं है या कुछ ऐसा नहीं है, यहाँ पे एक चीज है वो है ऑप्टिमल, बस मोनोटोनिक है हमारा, इंक्रीजिंग है बेसिकली। अच्छा समझ, अच्छा ग्रेट आइडिया, ठीक है वो 1D1D है वो। ओके एक्चुअली वो उतना हार्ड नहीं है, क्विक शॉट की तरह है। देखो मैं क्या कहना चाह रहा, मैं बोल रहा कि हाँ ये हमारा मिड है मान लो, ओके ये हमारा मिड है और हम मिड पे फाइंड करना चाहते हैं कि ऑप्ट आई कहाँ आया, तो मान लो कुछ ऑप्ट आई आ गया, तो वो आ गया ऑप्ट ऑप्ट मिड ऑप्ट एम। ओके, तो अब हम लोग क्या करेंगे, लेफ्ट पे रिकर्सन लगा देंगे और इसके राइट पे रिकर्सन लगा देंगे, है ना? और पास कर देंगे कि इसका जो ऑप्ट होगा, मतलब राइट का जो ऑप्ट आर होगा तो वो तो इससे बड़ा ही होगा ऑप्ट आर, और इसका जो होगा वो तो इससे छोटा ही होगा, तो ऑप्ट एल बेसिकली एक रेंज में होगा, ठीक है? क्योंकि इसको भी कुछ मिला होगा रिकर्सन के ऊपर में कि इसका ऑप्ट हो सकता है एल और
आर के बीच में ऑप्ट, मतलब ये रेंज है, तो इसका जो ऑप्ट होगा वो ऑप्ट एल ऑप्ट आर के बीच में होगा, राइट? समझ रहे हो क्या बोलना चाह रहा हूँ? यस सर। देखो इस मिड का ऑप्ट तो फाइंड कर सकते हैं ना ऑर्डर ऑफ एन में, उसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, मिड का तो फाइंड कर सकते हैं ऑर्डर ऑफ एन में। एन कहना गलत होगा, एक्चुअली लेंथ कहना चाहिए होगा, लेंथ ऑफ दिस है ना, इस सब है जिसमें हम लोग लगा रहे हैं, तो उसमें तो फाइंड कर सकते हैं इसका ऑप्टिमल, और फिर इसका जो भी होगा पास कर देंगे। अब मैं रिकर्सन बताता हूँ, ठीक है? प्रिसाइज रिकर्सन क्या होगा, मैंने क्या कहा कि L से R हमारा सेगमेंट है, सेगमेंट हमारा L से R है, L टू R, ठीक है? तो हमारा मिड क्या होगा, L प्लस R बाई टू, राइट? है ना, इसको ऑप्ट फाइंड करना है पहले स्टेप पे सारे, ठीक है ना? पहला तो स्टेप नहीं कहेंगे, पहले तो ये दिया हुआ था, तो सेगमेंट ये हमें दिया हुआ है, ठीक है? इसमें हमें सारे ऑप्ट सारे एल से आर का ऑप्ट को फिल करना है। फर्स्ट स्टेप रहा हमारा कि मिड, नेक्स्ट स्टेप क्या होगा कि ऑप्ट ऑफ मिड फाइंड करो, तो ऑप्ट ऑफ मिड इन ऑर्डर ऑफ व्हाट क्या होगा बताओ, इसका ऑर्डर क्या होगा? बताओ कोई, इन ऑर्डर ऑफ व्हाट? क्या मैं ऑडिबल ना, नेट नहीं निकल गया? ऑडिबल है सर। तो बताओ क्या होगा, यहाँ पे थोड़ा ध्यान दो, ठीक है? अभी है ना, उसके बाद नहीं देखो चलेगा। अभी पहले बताओ यहाँ क्या होगा, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, मिड का ऑप्ट फाइंड करना है, क्या होगा? ऑर्डर ऑफ एन होगा, लॉग एन होगा, आर माइनस एल होगा, क्या होगा? हाँ एक सेकंड, ऑर्डर ऑफ एन ही होगा, मतलब दोनों पार्टीशन की रेंज का सम होगा, ऑर्डर ऑफ एल प्लस ऑर्डर ऑफ आर माइनस आर। हाँ सॉरी एक्चुअली, हाँ आप बोलो, मैंने सुना नहीं इधर सर। ऑर्डर ऑफ एन ही होगा? नहीं नहीं, ऑर्डर ऑफ एन कैसे होगा, एक सेकंड, मतलब मेड का निकालना है ना बस। हाँ तो मेड का निकालने के लिए क्या करोगे बताओ? अच्छा पहले हम लोगों को लेफ्ट पार्ट का निकालना पड़ेगा। एक्चुअली सॉरी मैंने गलत ही, यहाँ पे लिखना थोड़ा प्रॉब्लमिस्टिक है वो, एक बार इस पे आ जाओ, तो स्क्रीन तो शेयर ही है, स्क्रीन शेयर बंद हो गया आई थिंक ना सर। ठीक है मैं डॉक पे लिखता हूँ, है ना, इसमें थोड़ा इजी होगा करना, या डॉक भी हटाओ डेफ में आ जाते हैं, ठीक? मैं क्या कह रहा ना कि देखो एक तुम्हारे पास फंक्शन है बेसिकली, है ना, जो कुछ रिटर्न नहीं करने वाला, सिर्फ ऑप्ट फिल करेगा। एक डीपी है तुम्हारे पास एन लेंथ का, तुम्हें ऑप्ट फाइंड करना है एन लेंथ का, ठीक है? और तुम एक फंक्शन बनाए हो फिल करके या कुछ भी रिकर करके, है ना? इसमें तुम क्या क्या पास करोगे, पहला तुम एल से आर जो फिल करना चाहते हो, ठीक? दूसरा क्या पास करोगे सोचो, ये इसका जो भी ऑप्ट होगा कुछ एक रेंज में होगा ना, तो क्या हो जाएगा, ओ पी टी एल एंड ओ पी टी आर, ये तुम्हें ये मैंने पास कर दिया कि इतने के बीच में ही होगा फिक्स बात। तो अब मैं कहूँ इंट मिड निकाला एल प्लस आर बाई टू, तो अब ऑप्ट मिड कितने में फाइंड होगा बताओ, ओ पी टी मिड कितने में फाइंड होगा, ओ पी टी एम ऑर्डर ऑफ बताओ सर, लॉग ऑफ ओपीटी आर माइनस ओपीटी एल। आई डोंट थिंक लॉग का जरूरत है, लॉग का जरूरत नहीं है। हाँ सारे चेक करना पड़ेगा तो या
तुम्हें बस लॉग कैसे मतलब तुम बाइनरी सर्च कैसे करोगे हमें समझ नहीं आ पा रहा। मैं थोड़ी देर पहले ही बताया, मैं वही सोच रहा था एक जरूरी नहीं है मोनोटोनिक हो वो। हाँ, उसका बस तुम्हें यही ना पता है कि ऑप्ट इतने से इतने के बीच में होगा और तो कुछ आई डोंट थिंक कि बाइनरी लगेगा इसमें, ये तो बिल्कुल नहीं है ना कि हाँ ये थोड़ा और ऑप्टिमल हो रहा है ये थोड़ा और ऑप्टिमल हो रहा है। तुमने थोड़ी देर पहले बताया कि वैसा नहीं होगा है ना, तो आप बस मिड तो फाइंड कर लोगे ऑर्डर ऑफ ओपीटीआर माइनस ओपीटीएल में, ठीक है इसको फाइंड कर लिए तो अब क्या करोगे, अब सोचो तुम दो रिकर्सन लगाओगे राइट को रिकर लेफ्ट को फिल करने के लिए तो एल टू मिड माइनस वन फिल करोगे। ओके आगे का देखते हैं कि अब पास क्या करोगे OPTL टू OPTM राइट रिकर मिड टू से मिड प्लस वन टू R एंड OPT M टू OPTR राइट यहाँ राइट है यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं। बस ये तो क्वेश्चन मार्क इसलिए दिया हूँ कि ये तुम क्वेश्चन पे डिपेंड करेगा फाइंड कर लेना जैसा भी होगा ठीक है ना। बाकी एक स्टेप दो स्टेप ये तो स्टेप ही नहीं है कुछ तो ऐसे ही है पहला स्टेप और ये देख दूसरा ये दो स्टेप ठीक है ना कहानी खत्म बिल्कुल। एंड ऐसा टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है एन लॉग इन होगा कैसे होगा मैं बताता हूँ वो ऐसे होगा कि देखो फर्स्ट ऑफ ऑल तुम देख रहे हो ना ट्री के अंदर जा रहे हो मिड मिड करके बार बार ये तो क्लियर कट बात है तो इसका प्रूफ बड़ा सिंपल है। ये हमारा मेन एरे ठीक दो पार्ट्स में गए यहाँ और यहाँ ठीक फिर जाओगे यहाँ यहाँ लाइक दैट चलते चले जाओगे ठीक है आगे करने की जरूरत नहीं है। अब एक बात बताओ इसमें कि इसका होल टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितना था मतलब इस रिकर्सन में सिर्फ जो लगा वो कितना था कैलकुलेट करो तो अगर अगर मैं बोलूँ कि ओ ऑफ रिकर्सन का कितना होगा टाइम कॉम्प्लेक्सिटी फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ लगा ओ ऑफ पी टी ओ पी टी आर माइनस ओ पी टी एल तो ओ पी टी आर हो जाएगा पी टी आर माइनस ओ पी टी एल प्लस क्या हो जाएगा फिर टी ऑफ टोटल फाइंड करना चाह रहे हैं बेसिकली टी ऑफ एल टू आर क्या है तो किस पे डिपेंड कर रहा तुम देखो अगर ध्यान से तो ओ पी टी के सम पे कर रहा ना यहाँ जितना ओपीटी पास की उतना का सम ठीक है भाई। अब यहाँ देखो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे जो ओपीटी होगी शुरू में वो क्या होगी दूसरे कलर से करता हूँ यहाँ पे क्या हमें वन होगा और एन होगा कोई डाउट इसका सम कितना आएगा एन आएगा यहाँ पे कुछ मान लो मिड आया इसका कुछ आया लैम्डा आया ब्रेकिंग पॉइंट आया या ओप्ट एम मान लो यहाँ वन टू लैम्डा होगा और यहाँ लैम्डा प्लस लैम्डा टू एन होगा अब इनका कुछ ब्रेकिंग पॉइंट आया तो समझ रहे हो ना इनका टोटल का सम जो होगा इस लेवल का सम वो एन होगा इस लेवल का सम भी एन होगा विजुअलाइज शायद कर पा रहे होगे बहुत इजीली कि हर एक लेवल का एन ही होगा है ना कोई डाउट अच्छा ठीक है नहीं कर पा रहे तो बता रहा हूँ यहाँ वन से लैम्डा लैम्डा से एन यहाँ से हो सकता है वन से एक्स वन यहाँ हो सकता है एक्स वन से एक्स टू यहाँ होगा एक्स टू से एक्स थ्री यहाँ होगा एक्स थ्री से एक्स एन हाँ बताओ अगर हर बार OPTM 1 आ रहा है फिर तो कोई दिक्कत नहीं है तो उस केस का ही बड़ा सिंपल है देखो वेस्ट केस था वही वही एज केस था वही प्रॉब्लम हो रहा था ठीक है तो यहाँ आ गया अगर OPT मिड आया 1 तो यहाँ क्या आएगा 1 से 1 यहाँ क्या आया 1 से M क्लियर इसका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या हो सॉरी 1 से M हाँ 1 से N ठीक है इसका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या हो गया 1 इसका n इसका कितना आएगा 1 से 1 हर जगह 1 ही आएगा ना इसका 1 से 1 अब हर जगह 1 चलिएगा तो यहाँ कोई लोड ही लेने का बात नहीं है तो समझ रहे हो इसका जो टोटल सम होगा वो कितने से इक्वल होगा इससे इक्वल होगा इसका सम इससे इक्वल होगा इसका सम तो भाई है ही n से इक्वल तुम समझ रहे हो ना हर लेवल का क्या आएगा n n n टोटल लेवल ले लॉग n लॉग n से ज्यादा लेवल होंगे नहीं n ही हो क्योंकि समझ रहे हो ना टोटल टाइम मतलब उसे बार बार n तक का सर्च करना पड़ेगा लेकिन सिर्फ log n लेवल्स के लिए बिल्कुल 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 है ना तो n log n में होगा और हमको लगता है सच में इसका कोड बहुत इजी है ना अगर विजुअलाइज हो गया तो यस सर टू इजी है ना आई थिंक क्विक शॉट्स इज इजी है बट नहीं है तो इसका प्रॉब्लम एक कराते हैं प्रॉब्लम
एक्चुअली में दो प्रॉब्लम्स है, बट आई थिंक लिव इट, दिस वन विल बी मोर जनरल, ठीक है ना? तो ये करोगे तो डिवाइड एंड कॉन्केयर सच्ची में समझ में आ गया इसका मतलब, ठीक है? तो मैं तुरंत एक्सप्लेन करता हूँ ये प्रॉब्लम, उसके बाद तुम्हें सोचा कि स्टेटमेंट काफ़ी बड़ा है ना। इसमें क्या है ना कि तुम्हारे पास कुछ मतलब पीपल्स है, ठीक है ना? पीपल्स है, उन्हें तुम्हें के पार्ट्स में के ग्रुप बनाने कंजुकेटिव है ना। पीपल का ऑर्डर तुम चेंज नहीं कर सकते हो, ऑर्डर में है तो कुछ के मतलब ग्रुप्स बनाने हैं। मैं इसका लिंक डाल देता हूँ डॉक पे, हम लोग भी देख लो। ओके ठीक है, डाल दिया। क्वेश्चन खोल लो वहां से, ठीक है? और क्वेश्चन पढ़ना है तो पढ़ दो, बट मैं सिंपली एक्सप्लेन कर देता हूँ। लोगों को तुम्हें ग्रुप करना के पार्ट्स में। इसमें क्या है ना यार कि कुछ लोग मतलब अनफेमिलियर है ना बेसिकली, तो अनफेमिलियर इसमें कुछ ऐसा है कि एक तुम्हें कॉस्ट दिया हुआ है जो उनकी अनफेमिलियरिटी को बताता है, कितने अनफेमिलियर है वो लोग, ठीक है? और ऑब्वियसली हम लोग नहीं चाहेंगे कोई एक पर्टिकुलर, और उनका एक ग्रुप का अनफेमिलियरिटी कितना होगा, ठीक, अनफेमिलियर वैल्यू कह लो कितना होगा, वो होगा सारे पेयर्स का जितना भी अनफेमिलियर है उन लोग, ठीक है? तो बेसिकली हमें कैसा करना है, ऐसा ग्रुप बनाना है टोटल जो सम होगा सारे ग्रुप्स का अनफेमिलियर वैल्यू वो कम से कम हो। हम लोग नहीं चाहेंगे कि मतलब ऐसा हो कि ज़्यादा हो, है ना? तो एन है 4000, है ना, के है 800, तो सोचो इसे कैसे हो। क्वेश्चन देख रहे हो ना तुम लोग, मतलब एक पढ़ दो अपने से ना। हाँ क्वेश्चन समझ में आ गया तो कोई बताओ कुछ भी। अच्छा एक सेकंड, रुक जाओ, आई थिंक मैंने ये तो बता दिया ऑप टाई के बारे में, बट एक चीज़ छोटा सा भूल गया था, है ना? एक बार आ जाओ वाइट बोर्ड पे, है ना, मैं बता देता हूँ अभी। क्वेश्चन थोड़ी देर के लिए रुक जाओ, है ना, बस छोटा सा चीज़ है, कुछ बड़ा नहीं है। तो देखो मैं क्या बोल रहा हूँ ना कि क्वाड्रेंगल इनइक्वालिटी ना क्या है। अच्छा वाइट बोर्ड,
हाँ, एक जस्ट इनइक्वलिटी है, ठीक है। इनइक्वलिटी मतलब क्या है बताता हूँ, कि अगर कभी भी ऐसा दिखे कि dp ऑफ i इक्वल्स टू मिन, यहाँ मिन बहुत इंपॉर्टेंट है ना, मैक्स नहीं चलेगा, मिन ही होना चाहिए। ओके, तो मिन ऑफ dp ऑफ dp ऑफ j नॉर्मल कॉस्ट फंक्शन एट कॉस्ट ऑफ टू आई है, और लेस देन आई। ओके, तो इसमें क्या है ना कि कभी कभी ना डायरेक्ट क्वेश्चन में देगा तो नहीं कि कॉस्ट फंक्शन ये बिहेवियर शो कर रहा है जिस कारण से ऐसा हो रहा है कि ऑप्ट आई है वो मोनोटोनिक हो जा रहा है, वो तो तुम्हें पता करना पड़ेगा। शायद इस केस में आई थिंक क्वाड्रेंगल इनइक्वलिटी की जरूरत ना पड़े, शायद विजुअलाइज तुम कर लो कि ऑप्ट आई हो रहा है आगे, बट क्वाड्रेंगल इनइक्वलिटी सेटिस्फाई अगर करता है तो ऑप्ट आई मोनोटोनिक होगा, मतलब स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग तो नहीं बट नॉन डिक्रीजिंग कैसे होगा, ठीक है, नॉन डिक्रीजिंग होगा बिल्कुल पक्का बात है, ठीक। तो क्वाड्रेंगल इनइक्वलिटी क्या है ना, ओके, बहुत इंपॉर्टेंट इनइक्वलिटी है इन डिवाइड एंड कॉन्कर डीपी और इन ऑल्सो वन डी वन डी, ठीक है। तो इनइक्वलिटी ये है कि लिख ही देता हूँ फर्स्ट ऑफ ऑल, पहले C J plus 1 minus C J be less or equal to C I क्वाड्रेंगल इनइक्वालिटी, ठीक है। अगर ये सेटिस्फाई होता है तो कॉस्ट आई क्या हो जाएगा, इंक्रीजिंग, सॉरी ऑप्ट आई हो जाएगा इंक्रीजिंग। एक सेकंड, यप। सो अगर ये सेटिस्फाई हुआ तो ये इंप्लाई कर रहा है कि ऑप्ट आई जो होगा, ऑप्ट आई इक्वल टू ऑप्ट what i plus 1 non decreasing, that is, ठीक है, non decreasing होगा, ठीक है। इसका उल्टा नहीं है, पर इसका उल्टा क्या है ना, गलत है ना, कि ये है तो क्वाड्रेंगल भी होगा, ठीक है, नहीं क्वाड्रेंगल है तो ये होगा, ये तो फिक्स है। और एक तरह का और यूज केस है बेसिकली, ऐसा बिल्कुल नहीं कि हम लोग क्वाड्रेंगल फर्स्ट देखेंगे, हम लोग हमेशा ऑप्ट आई ही को ढूंढेंगे कि ये हमारा मेन एम तो इस पे है ना, हमारा जो भी मेन एम है वो क्या है कि ये होना चाहिए, है ना। तो इसके लिए अगर ये फुलफिल होता है ना तो ये भी होगा, क्लियर। हाँ, प्रूफ, इसका प्रूफ ऐसा तो कुछ नहीं है, मतलब होगा मतलब, बट मेरे को नहीं पता है, और ये प्रूफ इसका शायद इतना ईजी भी नहीं है आई थिंक, तो ये इसका मतलब कोई, मैंने भी कहीं प्रूफ इसका देखा नहीं कोई ब्लॉग में या कहीं भी, ठीक है। इसे लोग बस जस्ट यूज करते हैं ना, और इसे ऐसे समझो कि जो इंक्रीमेंटल इंक्रीमेंट है एट आई, इंक्रीमेंटल इंक्रीमेंट मतलब पहले देखो सी जे प्लस वन माइनस सी जे क्या है, एक इंक्रीमेंट है, जे प्लस वन पे जितना था जे से कितना बड़ा, तो एक इंक्रीमेंटल इंक्रीमेंट एट आई है ना, इस शुड बी लेसर देन और इक्वल टू इंक्रीमेंटल इंक्रीमेंट एट आई प्लस वन, ठीक है। एक्चुअली ये गलत है, ग्रेटर देन इक्वल टू होगा, इतनी की पूरा मिल जाएगा। ओके, मैं बोल्ड कर देता हूँ, ग्रेटर इक्वल टू होता है शायद, है ना, ग्रेटर इक्वल टू, एक सेकंड मैं देखता हूँ, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग पार्ट है ये। हाँ, ग्रेटर इक्वल टू, ठीक है, इंक्रीमेंटल इंक्रीमेंट को डिक्रीज होना होता है तो ये ऑप्ट आई फिर इंक्रीज होता है, ठीक है, उल्टा है जस्ट, ठीक है, ये इंक्रीज ग्रेटर इक्वल टू होगा तो ये लेसर इक्वल टू होगा। यहाँ पे किसी को कोई प्रॉब्लम तो पूछ लो एक बार अच्छे से, क्योंकि क्वाड्रेंगल इनइक्वालिटी 1D 1D में भी काम आता है।
ओके गाइस क्या हुआ, मतलब साउंड नहीं आ रहा मेरा? क्लियर है सर। ओके तो मतलब बोरिंग हो गया क्या, मतलब ज्यादा क्वाड्रेंगल आज ही एक ही दिन में सब कुछ, मतलब हां सर थोड़ा थोड़ा ओवरफ्लो कर रहा है, थोड़ा थोड़ा ओवरफ्लो कर रहा है। ओके ठीक है, बट देखो मैं बता रहा हूँ डिवाइड एंड कॉन्केयर इम्पोर्टेंट है। ओके अच्छा एक सेकंड मैं डिसाइड करता हूँ, क्या करता हूँ डिवाइड एंड कॉन्केयर को बढ़िया से देख लेते हैं, प्रॉब्लम देख लेते हैं। वन डी उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, ठीक है। सी एच टी इम्पोर्टेंट था, हो सकता है सी एच टी के कारण थोड़ा बोरिंग लग रहा हो, वहाँ बहुत सारा ज्योमेट्री हो गया, तो बिलीव मी डिवाइड एंड कॉन्केयर नहीं है, है ना, काफ़ी ईजी थिंग है। और एक क्वाड्रेंगल इनइक्वलिटी देख के इतना डरो नहीं, कुछ नहीं है ये, बस एक इनइक्वलिटी है जिसे लिख लो अभी मैं, ठीक है। एक दो बार के बाद याद हो जाएगा कि ये इनइक्वलिटी को ढूंढ लेना, हो गया काम तो कहानी खत्म, ये होगा और ये होगा तो डिवाइड एंड कॉन्केयर तो ईजिली लगेगा। देखो ये इनइक्वलिटी क्या है ना, बेसिकली इसका हमें नीड नहीं है, हमें नीड है इस चीज़ का, ठीक है, एट द एंड। तो अगर ये सेटिस्फाई हो गया तो ये होता है, ये फिक्स बात है, ठीक है। इसका कोई प्रूफ का नीड हमें अभी तो नहीं है, ठीक है, क्लियर? और यस सर, ठीक है, तो ये प्रॉब्लम को मैं ही एक्सप्लेन करता हूँ, ज़्यादा सोचो मत, ठीक है, बिल्कुल चिल रहो और अभी देखो मैं क्या बोल रहा हूँ। प्रॉब्लम ही भूल जाओ, बेसिकली प्रॉब्लम बहुत सिंपल है, फिर से एक एरे बनाना होगा, सबसे मुश्किल काम। हाँ मिल गया, ओके सो ठीक है, मे बी समझ लो ये लास्ट टॉपिक है, वन डी नहीं होता इम्पोर्टेंट, तो थोड़ा इसे ध्यान से सुन लो, ठीक है। वन डी नहीं सुनोगे चलेगा, है ना, क्योंकि ये है इम्पोर्टेंट। तो अब देखो डिवाइड एंड कॉन्केयर समझ में आ चुका था, वैसे क्वेश्चन में क्या था, हमारे पास बहुत सारे लोग हैं, है ना, ये पर्सन नंबर वन पर्सन नंबर टू पर्सन नंबर थ्री, गॉट इट, ऐसे कर करके पर्सन नंबर एन तक है। हमें इन्हें के पार्ट्स में डिवाइड करना, कितना है के पार्ट्स में, पहला पार्ट हो गया ये, पहला पार्ट, दूसरा पार्ट, तीसरा पार्ट, चौथा एंड द एंड वन, ठीक है। अब मैं क्या कहा, अनफेमिलियरिटी है कुछ इन लोगों के बीच में, पता नहीं क्यों है, पर एक दूसरे को पसंद ही नहीं करते लोग यहाँ पे, तो ये कैसे पता चलेगा, वो दिया हुआ है वैल्यू, ठीक है, हर एक बंदे का कितना दूसरे से अनफेमिलियरिटी है वो दिया हुआ है, दैट इज से यू आई जे, ठीक है। तो हमें यू आई जे जो है ना वो हमें पता है कितना अनफेमिलियरिटी है हो रहा है, ठीक है, कितना दो के बीच अनफेमिलियरिटी, और ऑब्वियस सी बात है यू आई आई तो जीरो होगा, खुद से क्या ही अनफेमिलियर होना, ये जीरो है, बाकी कुछ है ग्रेटर देन जीरो वैल्यू है, इक्वल टू भी हो सकता है, तो ये चीज अनफेमिलियरिटी है। और कोई एक ग्रुप का जो अनफेमिलियरिटी होगा वो सारे पेयर्स का सम होगा, ठीक है, सिग्मा ऑल पेयर्स का, ठीक है, तो आई जे यू आई जे यू आई जे, है ना, और सारे ग्रुप्स का जो सम होगा, है ना, वो होगा हमारा क्या फाइनल वैल्यू कह लो उसे, है ना, और उसी को हमें क्या करना है मिनिमाइज, ठीक है, तो मिनिमाइज करना है टोटल वैल्यू को, ठीक है, क्लियर, ये क्लियर है ना, इतना तो कह सकते ना, इतना बता दो ये क्लियर है, यस सर, ग्रेट ग्रेट, ठीक है। तो सीन क्या है ना, इसमें डीपी स्टेट बनाना बहुत मुश्किल है क्या, सोच के देखो, डीपीआई इक्वल्स टू व्हाट मीन ऑफ, डीपी जे और फिर यही मतलब स्टैंडर्ड जो अभी तक करते आए हैं। ओके सो डीपी क्या हो जाएगा, डीपी जे बताओ, अच्छा सुनो एक सेकंड, इसे मान लो हमें के पार्ट्स में डिवाइड करना है, ठीक है, क्या होगा यहाँ पे, तो वो वाला डीपी जे के माइनस वन, के माइनस वन जो उस समय सोच रहे थे जो काम नहीं आ रहा था, यहाँ पे वो काम आ जाएगा, के माइनस वन में डिवाइड किए प्लस अनफेमिलियरिटी से, तो हम लोग अच्छा देखो इस चीज को तो हम लोग प्री कंप्यूट कर सकते हैं ना, से सी आई जे सी जे आई, तो सी जे टू आई, ये तो हो सकता है प्री कंप्यूट,
यस सर डन ये हो गया जैसे ही तो मैं कहा कि अगर ऑप्टाई को कर दो फिक्स मतलब वो इंक्रीजिंग है नॉन डिक्रीजिंग है तो हमारा खेल खत्म बन जाएगा कोई शक No, हर के लिए हर लेवल के लिए हर के लिए सेपरेटली करेंगे हर लेवल के लिए तो टोटल एन अब ऐसा तो लग रहा है कि इसका लगेगा टाइम कॉम्प्लेक्सिटी एन स्क्वायर के बट अगर ऐसे कर देंगे तो हो जाएगा हर एक लेवल के लिए एन लॉग इन और लेवल हो के तो एन लॉग इन की एन के लॉग इन तो फिलहाल वो कैसे पता चलेगा क्वाड्रेंगल फिर बता रहा हूँ क्वाड्रेंगल देखो क्वाड्रेंगल क्या कहता है सी आई इंक्रीमेंटल इंक्रीमेंटेड आई है ना तो इंक्रीमेंटल इंक्रीमेंटेड क्या हो जाएगा सी आई जे प्लस वन आई जे माइनस ठीक है शुड बी ग्रेटर इक्वल टू सी आई प्लस वन जे प्लस वन अब आई प्लस वन का इंक्रीमेंटल इंक्रीमेंट सी आई प्लस वन जे प्लस वन ठीक है जे होगा ना सर लास्ट में कहाँ आई प्लस वन से जे प्लस वन सही तो लग रहा अच्छा सॉरी सॉरी हाँ ठीक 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 इंक्रीमेंट इंक्रीमेंट आई प्लस वन ठीक है तो यहाँ पे सीन क्या है कि कॉस्ट क्या था अनफेमिलियरिटी ठीक है तो अगर मैं कहूँ कि आई से जे प्लस वन के जो ग्रुप था उसे माइनस कर रहा आई से जे तो ये कुछ ऐसा नहीं लग रहा है देखो नहीं नेगेटिव आएगी नेगेटिव नहीं आएगा यार ग्रुप तो बड़ा है ना मान लो ये आई से जे प्लस वन है और आई से सॉरी आई से जे मेरा ये ग्रुप है ठीक है तो टोटल इस ग्रुप का अनफेमिलियरिटी को जब माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा इस पर्सन का अनफेमिलियरिटी विद दिस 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 गाइस सही है कि नहीं समझ रहे हो हर एक पेयर का सम था तो इस ग्रुप का माइनस किए तो जे तो लेफ्ट वाला इंडेक्स है ना हां जे लेफ्ट वाला है ओह सॉरी यहां पे मैंने उल्टा लिख दिया है ठीक है चिल एक्चुअली मैं वो तो दोनों साइड नेगेटिव मैं क्या कह रहा कि यहाँ पे जे बड़ा है एक्चुअली मैं भी उसको मत देखो ठीक है ना इस लाइन को मत देखो मैं क्या कह रहा बस इससे सेटिस्फिक्स दे देखना है ना सेटिस्फाई हो रहा है कि नहीं और आई यहाँ छोटा है जे से ठीक है आई यहाँ पे जे यहाँ पे ठीक है फर्स्ट ऑफ ऑल इसे देखो सेटिस्फाई हो रहा है कि नहीं ओके सो ये तो समझ में आ गया इसका मतलब क्या है कि टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट्स इन रेंज क्या आई से जे हु आर अनफेमिलियर विद जे प्लस वन जो जे प्लस वन से अनफेमिलियर हो रहे हैं उनका सम ठीक है तो इसको देखते हैं ग्रेटर देन इक्वल टू आता है कि नहीं आता है फिलहाल तो लिख देते हैं ऐसे यहाँ पे क्या हो जाएगा इसका तो टोटल नंबर ऑफ गाइस इन रेंज आई प्लस वन टू जे ठीक है आई प्लस वन टू जे हु आर अनफेमिलियर विथ दिस गाय जे प्लस वन ठीक है तो बेसिक सी बात ये रेंज बड़ा है तो लोग ज्यादा ही ना होंगे यहाँ पे या तो इक्वल ही होंगे कम तो नहीं होंगे क्वाड्रेंगल सेटिस्फाई हो गया ऐसे ही क्वाड्रेंगल सेटिस्फाई हुआ मीन भी था मैंने कहा था कि मीन होना जरूरी है मैक्स होगा नहीं चलेगा याद रखना ये बात फिर क्यों मैक्स में क्यों नहीं काम करेगा ये क्वाड्रेंगल का जब प्रूफ देखोगे शायद समझ में आया है बट यार लेकिन सर क्वाड्रेंगल को अपोजिट कर सकता है ना मतलब साइन अपोजिट कर सकते हो हाँ ये कर सकते हो एकदम एकदम ऐसा डायरेक्ट अपोजिट नहीं करना कि हाँ ये उल्टा है तो ये भी होगा नहीं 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 वैसे नहीं तुम ये कर सकते हो कि क्वेश्चन ही को अल्टर कर सकते हो मीन की जगह मैक्स अगर दिया हुआ है क्वेश्चन में तो कुछ वैल्यू होगा उस वैल्यू को पॉजिटिव जगह नेगेटिव कर दो है ना समझ रहे हो बात समझ रहे हो ना बात जैसे कि यहाँ पे क्या था अनफेमिलियरिटी था तो हम क्या किए ना दोनों दो, दो, दोनों जन का अनफेमिलियरिटी है मानो एक्स था तो एक्स को माइनस एक्स कर दिए ठीक है तो टोटल सम को जहाँ हमें अब डिक्रीज करना था अब इंक्रीज करना है समझ गए क्वेश्चन मतलब समझ गए तो क्वेश्चन अल्टर कर सकते हो इसको ऐसे मत बोलना कि ये पलटा तो यहाँ मैक्स हो जाएगा ऐसा भी नहीं है कुछ यहाँ पे रिलेशन है ना वो भी मैं बता देता हूँ यहाँ पे भी कोई ऐसा रिलेशन इनके इनके बीच में डायरेक्ट मैथमेटिकल एग्जिस्ट नहीं करता है ठीक है नहीं करता है प्रॉब्लम को अल्टर कर सकते हो मैक्स को मीन कर सकते हो यहाँ पे तुम्हें मीन चाहिए एट द एंड ऑफ डे है ना तब क्वाड्रेंगल लगेगा तब तुम्हारा ऑप्टाई आएगा पर ऐसा बिल्कुल नहीं कह रहे डिवाइड एंड कॉन्केर ऑप्टिमाइजेशन के लिए तुमको यहाँ पे मीन चाहिए वहां मैक्स भी हो सकता है वहां पे तो हमें एट द एंड ऑप्टाई को ही ना मोनोटोनिक देखना है इंक्रीजिंग है कि नहीं तो अगर हमें डायरेक्ट दिख गया तो क्वाड्रेंगल देखने का ही जरूरत नहीं है है ना हमें डायरेक्ट दिख रहा है कि ऑप्टाई बढ़ेगा तो अब मैक्स हो या मीन उससे फर्क नहीं पड़ता पर हाँ क्वाड्रेंगल यूज कर रहे हो तो मैक्स होना चाहिए सॉरी मिल होना चाहिए यहाँ ये क्वाड्रेंगल सेटिस्फाई किया जैसे क्वाड्रेंगल सेटिस्फाई किया तो ऑप्टाई वाला खेल ऑप्टाई वाला केस सेटिस्फाई सेटिस्फाई तो डीपी लगाना तो इजी है ना तो प्रॉब्लम सॉल्वेबल है फिर दिन है ना क्वाड्रेंगल देख के और इसका अगर एडिटोरियल देखोगे अगर तो आई बिलीव कि इन्होंने भी क्वाड्रेंगल का जिक्र किया ही होगा
क्योंकि देयर इज नो एनी अदर मेथड है ना, क्वाड्रेंगल के बिना नहीं बता सकते हो. हाँ यही क्वेश्चन था. ओके ओके नो, उन्होंने डायरेक्ट तो नहीं कहा क्वाड्रेंगल इनइक्वालिटी के बारे में, बट उन्होंने शायद ऐसे ही उसके बिना ही कुछ स्टेटमेंट उन्होंने प्रूव किया. उन्होंने सीधा लिख दिया ना ये I1, I2 अच्छा हाँ लिखा है. I admit some people do not think it is intuitively correct, but I can prove by some high school algebra. तो ठीक है, समझ गए बात. वही quadrangle inequality, उसका प्रूफ मेरे को भी नहीं पता, तो और मैंने कहीं देखा भी नहीं है पर्सनली, तो हमें नहीं लगता उसका प्रूफ इजी है ना, क्योंकि काइंड ऑफ ये तो एक समझ लो कुछ अलजेबरा का ही पार्ट है. यहाँ कोई फंक्शन रियलिटी में एग्जिस्ट नहीं करता, यहाँ बस सब इंक्रीमेंट का खेल है. और पता नहीं इन लोग कैसे इस चीज़ को प्रूफ कर रहे हैं कि ये इस चीज़ को इस चीज़ से कोरिलेट कर रहे हैं, तो एक काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ होगा कुछ. मतलब इतना इजी अलजेबरा तो नहीं होगा, तो प्रूफ में डाइव करना भी सही नहीं है फिलहाल तो हमें लगता है. तो ये तो क्लियर बात है कि इंक्रीमेंटल इंक्रीमेंट एट आई शुड बी ग्रेटर इक्वल टू इंक्रीमेंटल इंक्रीमेंट एट आई प्लस वन, तो फिर ऑप्टाई नॉन डिक्रीजिंग होगा. और ऑप्टाई नॉन डिक्रीजिंग होगा तो डिवाइड एंड कॉन्केर ऑप्टिमाइजेशन काफ़ी ईजिली लग सकता है. ठीक है, बिना कुछ कॉन्वेक्स एल, बिना कुछ लीच आउट ट्री जैसा कुछ इंप्लीमेंट किए. ठीक है, और यहाँ पे तो लीच आउट ट्री इंप्लीमेंट नहीं होगा, सी एच टी नहीं होगा. अगर किन्हीं को लग रहा है होगा तो इसलिए नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे कॉस्ट फंक्शन कोई भी बिहेवियर ही नहीं शो कर रहा है. यहाँ पे कॉस्ट फंक्शन कोई फंक्शन नहीं है, कॉस्ट फंक्शन एक फिक्स्ड वैल्यू है जो एक मैट्रिक्स में हमें दिया हुआ है ना क्वेश्चन में. तो यहाँ तो कोई ऐसा फंक्शन तो है नहीं, और फंक्शन होता भी तो क्या ही गारंटी वो लीनियर होता है. क्लियर. बेसिकली तो वन डी इसके बाद अब टॉपिक बचता है, और कुछ क्वेश्चंस है. आई मीन क्वेश्चंस तो काफ़ी थे बट आई थिंक फिलहाल के लिए ये क्वेश्चन बहुत अच्छा था है ना कोडफोर्स का. तो ये अगर समझ में आता है तो कोई भी और भी डिवाइड एंड कॉन्केर बन सकता है, थोड़ा डिफिकल्ट होगा बट बन सकता है. तो सी एच टी और डिवाइड एंड कॉन्केर, ओके ग्रेट. अब बच रहा है वन डी. प्रॉब्लम ये है कि अब सारे वन डी जो है ना थोड़ा सा रेयर है, मैं खुद बताऊँ तो थोड़ा सा रेयर है. इम्प्लीमेंटेशन भी थोड़ा सा अजीब है इसका है ना, इनके तरह इतना वाइडली यूज़ भी नहीं होता है ना. मैं और मेरे पास अभी फ़िलहाल तो कोई क्वेश्चन भी नहीं है जो मैं वन डी में बताऊँ कि ये वन डी का क्वेश्चन है ना. तो फिर इसका मतलब नीड क्यों है, नीड है एक्चुअली में. प्रॉब्लम बन सकता है वन डी पे, आई थिंक प्रॉब्लम है वन डी पे, बट मेरे को अभी कोई याद नहीं आ रहा. ठीक है, बहुत कम है बेसिकली, मैं वही बोलना चाह रहा हूँ, रेयर है. कोडफोर्स में तो शायद नहीं है, कहीं होगा बट. तो फिर ये अभी थोड़ी देर पहले किसी ने एक वो बात कहा था नहीं कि हम लोग यहाँ पे आ जाओ, अगर यहाँ पे अगर देखें तो उस समय याद है जब डिवाइड एंड कॉन्केर बताने की कोशिश कर रहे थे तो किसी ने कहा था यहाँ पे 1 1 1 भर देंगे बहुत इजीली पूरा आगे तक, फिर 2 यहाँ पे जब आएंगे तो इसका हम लोग ब्रेकिंग पॉइंट चेक करेंगे कि कहाँ पे ब्रेक हो रहे हैं. ठीक है, अच्छा उसमें किसने बताया था ये बात एक बार याद दिलाना. सर मैंने ही बोला. हाँ तुमने ही बोला था, तुमने बोला था कि इस पॉइंट का देख लेंगे कहाँ पे ऐसे ब्रेक हो रहा है ना, और इसके आगे 2 भर देंगे और फिर इसके जब इस पे आएंगे तो फिर कैसे होगा बताना. इसका तो फिर 1 मानो फिक्स है, तब हमें फिर लगाना पड़ेगा कहीं पे. मान लो 3 यहाँ आ गया, फिर जैसे 2 का फर्स्ट पॉइंट पे देख लेंगे और फिर अगर वहाँ पे 3 अपडेट हो रहा है तो सीधा 2 को पूरा ही हटा देंगे. ग्रेट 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 ओके, काफी अच्छा बात बोला है ना. उस मतलब वही तो है वन डी, बट थोड़ा सा डिफरेंस है. न्यू पेज पे आते हैं. ओके सो ओके 1 1 1 1 1 1 ध्यान से देखना. ठीक है, उसके बाद 2 2 2 2 2 2 2 2 अब 1 हो गया 2 हो गया. ठीक है, 3 पे आए, इसका फिल करना है. तो अब मेरे को बताओ कि 3 कहाँ पे आएगा, इस पे आएगा या इस पे आएगा, कहाँ आएगा, क्या लगता है किधर आएगा. हाँ 1 के बाद वाले किसी भी 2 से आ सकता है, यहाँ पे भी 3 आ सकता है. ठीक है, तो पूरा 3 हो जाएगा है ना. ठीक है, पूरा 3 हो जाएगा, 1 नहीं रहेगा, ये तो बात
क्लियर है ना, थ्री या थ्री से बड़ा होगा, ये बात भी फिक्स है, ठीक है, बढ़िया बात है। तो मान लो अब सब थ्री हो गया, ये यहाँ से यहाँ तक सारा थ्री हो गया, फिर फोर आया, फिर फोर यहाँ पे, तो इसके आगे का फोर, फोर तो नहीं कह सकते डायरेक्टली, बट फोर या फोर से बड़ा ही होगा, है ना, ये बात तो फिक्स है। तो बाइनरी सर्च क्यों, बात ये है बाइनरी सर्च क्यों, मतलब वो तो कुछ ऐसा हो जाएगा ना कि थ्री के लिए जब आए, तो अगर थ्री यहाँ पे जैसे बाइनरी सर्च जब लगाएंगे, तो ये हमारा लेफ्ट है, ये आर है, हमने मिड यहाँ पे देखा, यहाँ पे थ्री एक ऑप्टिमल है, टू से बेटर है, तो हम बोलेंगे कि ठीक है राइट में भी सारा ही थ्री होगा, लेफ्ट में चलो, बट सही में ऐसा कहना सही है तुम्हें लगता है कि इस पॉइंट पे थ्री मतलब बेटर था, ऐसे बाइनरी सर्च लगा के प्रीफिक्स में लेंगे तो हो जाएगा। ये तुमने बात नहीं समझा ना, मैंने क्या कहा, अगर यहाँ पे थ्री ऑप्टिमल है, थोड़ा सा नहीं कह रहे सबसे ऑप्टिमल है, बट टू से ऑप्टिमल है, तो क्या ही गारंटी राइट में सबके लिए वो थोड़ा सा ऑप्टिमल हो गई होगा, नहीं भी हो सकता है ना, हो सकता फोर ऑप्टिमल हो थ्री नहीं हो, मैं फिर कह रहा हूँ ना कि वो मोनोटोनिक नहीं ना होगा, उसकी गारंटी नहीं। तो सर इस करंट पोजीशन जो अभी करंट मिड है, उस पर अल्टीमेटली जो सबसे ऑप्टिमल होगा वही आ जाएगा ना बाइनरी सर्च करते करते। ओके ओके ठीक है, तो मैं क्या कहता हूँ कि ठीक है, तो एक बात समझो, यहाँ पे थ्री में ऑप्टिमल नहीं मिला, तो तुम क्या करोगे अब बताओ, यहाँ पे थ्री ऑप्टिमल नहीं मिला, तुम क्या करोगे, लेफ्ट में सर्च मारोगे, सॉरी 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 राइट में सर्च मारोगे, राइट इधर सर्च मारोगे, इसको छोड़ दो, ये बोल के कि यहाँ तो नहीं होगा यार, बट हो सकता है कि यहाँ फोर ऑप्टिमल होता और थ्री ऑप्टिमल नहीं है, और यहाँ पे थ्री ऑप्टिमल है, समझ रहे हो? हाँ सर। तो सिर्फ ऑप्टाई देख के यहाँ नहीं कह सकते हैं, वहां पे कह सकते हैं डिवाइड एंड कॉन्कर में, पर फिर यहाँ पे क्वाड्रेंगल इनइक्वालिटी आता है, और क्वाड्रेंगल अगर सेटिस्फाई करता है तो अगर सेटिस्फाई हो गया तो फिर तुम जो कर रहे थे वो सही हो जाएगा, है ना, मतलब वही बताता हूँ क्यों, अगर क्वाड्रेंगल सेटिस्फाई होता है ना, तो रूल क्या है कि इस पॉइंट पे अगर मान लो फाइव ऑप्टिमल है, ठीक है, तो फोर थोड़ा कम ऑप्टिमल होगा, थ्री उससे भी थोड़ा कम ऑप्टिमल, मतलब बढ़ते जाएगा, जैसे कि वन ऑप्टिमल, टू से थोड़ा ज्यादा ऑप्टिमल, उससे ज्यादा फिर थ्री, उससे ज्यादा फिर फोर, फाइव, इस तरह से होगा, सिक्स है तो सिक्स भी होगा, उससे ज्यादा थोड़ा ऑप्टिमल, इसकी गारंटी क्वाड्रेंगल लेता है, ठीक है, गारंटी फिर क्वाड्रेंगल इनइक्वालिटी लेता है, तो उस केस में तुम अच्छा मतलब करना वही है, बस क्वाड्रेंगल इंश्योर करना है इस केस में। हाँ, इसमें बस क्वाड्रेंगल इंश्योर करना, क्वाड्रेंगल इंश्योर होगा तो ऑप्टाई भी हो ही जाएगा, बट सिर्फ ऑप्टाई से यहाँ नहीं होगा, वहाँ पे सिर्फ ऑप्टाई से होता, देखो तो इस केस में क्या है ना, बता देता हूँ, अगर ऑप्टाई सेटिस्फाई हो गया तुम्हारा और क्वाड्रेंगल नहीं हो रहा है, तो भी वहाँ तो डिवाइड एंड कॉन्केयर लगेगा, ऐसा नहीं कि नहीं लगेगा, क्वाड्रेंगल से कोई लेना देना नहीं है उसका, उसका सब जो भी है वो है ऑप्टाई होना चाहिए नॉन डिक्रीजिंग, और उसी को प्रूफ करने के लिए हम लोग क्वाड्रेंगल देखते हैं, ठीक है, बट यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, सफिशिएंट कंडीशन है, नेसेसरी नहीं, सफिशिएंट है, नेसेसरी नहीं है, यहाँ पे नेसेसरी भी है, ठीक है, तो यहाँ क्वाड्रेंगल हुआ तो ये हो जाएगा, और वन डी का जो कोड है, हाँ सर, वो क्वाड्रेंगल इनइक्वालिटी अगर वो हुआ, वैलिड हुआ, तब तो ऑप्टाई वाला कंडीशन भी वैलिड हो जाएगा। हाँ बिल्कुल हो जाएगा, तो वन डी का नीड ही क्यों है, हम लोग डिवाइड कॉन्कर ही कर सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, हाँ हाँ, किसने पूछा सर, मैंने, यस, और किसने, मतलब क्यों नहीं पूछा, मतलब बड़ा ही जनरल क्वेश्चन था यार, है ना, सच्ची में, मतलब मेरे को भी यही आया था, क्यों वहाँ पे डिवाइड एंड कॉन्कर नहीं लग सकता है। ओके ठीक है, कोई नहीं, देखो बहुत सिंपल सा बात है, बट हाँ डाउट बड़ा जेन्युइन है, ये मान रहा, बात ये है, देखो बताता हूँ कि जब वहां पे हम लोग देख रहे थे तो क्या था, डीपीआई इक्वल्स टू मिन मैक्स जो भी हो, अच्छा एक बात और, यहाँ पे मिन होना जरूरी है, ठीक है ना, वन डी के लिए मैक्स नहीं चलेगा, आई होप पता चल रहा हो क्यों नहीं चलेगा, है ना, तो मिन ऑफ डी पी जे, डी पी जे प्लस कॉस्ट फंक्शन जो भी है, जो भी वो बिहेवियर शो कर रहे हैं, है ना, ये एक रहा, और यहाँ पे एक ये रहा डी पी आई, थोड़ा सा डिफरेंस देखना, इक्वल्स टू मिन
a of j plus cost function of j of i. ठीक है, इसमें सीन क्या है ना कि यहाँ पे ये चीजें हमें पता थी, शुरू से पता थी aj क्या एरे है। जैसे कि इस केस में मैंने क्या बोला था ना कि लेवल वाइज चल रहे हैं, तो प्रीवियस लेवल तो प्री कंप्यूटेड था ना यार, प्रीवियस का लेवल तो प्री कंप्यूटेड था, तो एक तरह का aj ही तो बन गया ना वो, तो कि वो पता है हम लोग को, पूरा पता है। देखो प्रॉब्लम ये हो जाएगा ना अगर तुम्हें aj नहीं पता है, अगर तुम्हें aj नहीं पता है इन केस, उस केस में तुम कैसे वंडी वंडी लगाओगे, तुम ही सोच के देखो। तुम मिड पे आओगे फाइंड करने जाओगे बट तुम्हें डीपी पता ही नहीं है क्या है, समझ रहे हो। मिड तुम फाइंड कैसे कर पाओगे, डीपी मिड फाइंड कैसे, ऑप्टिमिड फाइंड कैसे करोगे। ऑप्टिमिड फाइंड करने के लिए तुमको डीपी जे तो पता होना चाहिए ना, अगर इसमें तुम डिवाइड एंड कॉन्केयर लगाते हो तो पहले मिड पे आओगे, मिड के बाद तुम ऑप्टिमिड फाइंड करने जाओगे। ऑप्टिमिड जैसे ही फाइंड करने जाओगे तो ये तो तुम्हें पता ही नहीं, पता ही नहीं, लेफ्ट का तो प्री कंप्यूटेड है ही नहीं ना, समझ रहे हो ना। हम राइट मिड पे आ गए ना, इस केस में तो ये पूरा एरर ही हमें पता था, तो इस केस में ये वर्क करेगा। इस केस में डिवाइड एंड कॉन्केयर ही बेस्ट वे है करने का, है ना। और हाँ, इसको भी कर सकते हैं वनडी वनडी से, है ना, इसको भी कर सकते हैं वनडी वनडी से, ऐसा नहीं नहीं कर सकते, बट इस केस में क्योंकि अननोन था तो यहाँ पे तो नहीं लगेगा यार कंफर्म। तो अगर ऐसा हो रहा है तो देखो, पहली बात तो सीएचटी चेक कर लो, क्योंकि वनडी वनडी रह रहे, हो सकता है कि ये थोड़ा सा लिनियरिटी शो कर रहा हो, सीएचटी से बन जाए। और ऐसा नहीं है तो फिर तुमको कोई, तो फिर तुमको वनडी वनडी लगाना पड़ेगा, उसके लिए क्वाड्रेंगल चेक करना पड़ेगा, और क्वाड्रेंगल सेटिस्फाई हो गया और मिन है, दोनों चीजें मिन है और वो सेटिस्फाई किया तो होगा, ठीक है, समझ गए। और पर्सनली ये मिन मैक्स वाला जो चीज है, देखो मेरे को एक ब्लॉग था, बता देता हूँ, या इस ब्लॉग में एक्चुअली मेरे को पर्टिकुलर आर्टिकल नहीं मिला कि मिन ही होना चाहिए, मैंने किसी का कमेंट पढ़ा था, मतलब इन सारी चीजों पे थोड़ा कम लिखा हुआ है नेट पे, तो है ना, तो एक बार मैं दिखा देता हूँ, ठीक है। यही है क्वाड्रेंगल इनइक्वालिटी, तो वही है इसमें, देखो एक्चुअली में यहाँ भी मिन ही यूज कर रहे हैं इन लोग, देख रहे हो ना, हर जगह मिन ही यूज किए, कहीं मैक्स किए नहीं है, तो इन लोग तो हर चीजों में मिन बता दिया है, ठीक है। सी एच टी में भी देखो तो मिन ही यूज कर रहे हैं, ठीक है, तो और देखो यही मैं कह रहा था, ऑप्टिमाइज टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ओ ऑफ एन भी होता है, मतलब थोड़ा सा एडवांस ऑप्टिमाइजेशन है, और पर एन लॉग इन तो सियोर हो जाता है, ठीक है। तो हाँ, एक्चुअली में यहाँ कहीं नहीं लिखा हुआ है, मैंने भी देखा तो कहीं नहीं था लिखा हुआ सर, ये ब्लॉग मैंने भी देखा था इसमें, बट ट्यूटोरियल तो है नहीं, बस वही दे रखा है कि मतलब क्या ट्यूटोरियल में क्वेश्चंस ना, उसको ये प्रॉब्लम दे रखा है, ट्यूटोरियल नहीं दे रखा है। बता देता हूँ, एक और है ये वाला, ये देख सकते हो, ठीक है, इसमें नूथ मट देखना, ठीक है ना, बेसिकली थोड़ा सा एडवांस है ना, मैंने देखा था और मेरे को लगा कि क्वेश्चन इससे शायद नहीं आए, ऐसा मैं एक रैंडम क्वेश्चन खोलता हूँ, प्रॉबेबली इसका रेटिंग 3000 कुछ वैसा, अच्छा ये खुल भी नहीं रहा, ऊपर का है पता नहीं क्यों, कोई नहीं खुल रहा है, ओके हाँ लकीली एक खुला, ये भी कोड फोर्स नहीं है, आई मीन कोड फोर्स ही है बट नॉर्मल क्वेश्चन नहीं है, आई मीन देखो नूथ से ज़्यादा क्वेश्चन आते नहीं है, ये तो क्लियर बात है, तो ये जो तो है ये देख सकते हो, ठीक है। और वनडी वनडी इसमें दिया हुआ है नहीं, तो वनडी वनडी के इसलिए प्रॉब्लम्स थोड़े रेयर हैं, कोई भी नहीं बोल रहा, अच्छा ठीक, कोई नहीं, तो इस ब्लॉग को देख सकते हो, मैं लिंक डाल दे रहा हूँ, ओके ये हो गया। और मैंने एक बंदे कमेंट पढ़ के मेरे को पता चला था, ठीक है, इसने भी वनडी वनडी के बारे में बताया यहाँ पे, ठीक है, एक गुड ब्लॉग है, इसे भी देख सकते हो तुम लोग, जिस बाद में जिन्हें देखना हो रेफरेंस के लिए, ये भी डाल देता हूँ, ठीक है, ये भी एक अच्छा ब्लॉग है, हालांकि बाद में तो क्लास के बाद डाल ही दूंगा एक सेपरेट डॉक बना के। इसमें मैं क्या बता रहा था अभी, हाँ यार, कि इसमें इन्होंने तो सारा खाली मिन दे के रखा है, ठीक है ना, बट ऑब्वियसली कि डिवाइड एंड कॉन्केयर में मैक्स भी यूज होता है, अगर डायरेक्ट ऑप्टा ही सेटिस्फाई हो जाए, और सी एच टी में तो यूज होता ही है, सिर्फ वनडी वनडी में नहीं होता है, और शायद इनमें तुम जाके फिर नीचे पढ़ो तो तुम्हें मिल जाएगा कहीं ना कहीं, कोई ऐसा लिखा होगा तुम्हें, है ना, तो पर्टिकुलरली इसका कोई आर्टिकल नहीं मिला मेरे को, है ना, एडिटोरियल के फॉर्म में या कहीं, तो प्रूफ मिलना तो दूर की बात है यार, छोटी से छोटी चीज़ नहीं मिलती है मिन और मैक्स, तो यही तो प्रॉब्लम है ना, कि ये टॉपिक जैसा है बड़ा इंटरेस्टिंग है बट लिखा हुआ कम है नेट पे, तो काफ़ी भटकना पड़ता है इधर उधर तब मिलता है, ठीक है, तो सर वो रिसर्च पेपर वगैरह आ जाता है ढूंढने पर, फिर वो पढ़ने का मन नहीं करता रिसर्च पेपर, हाँ वो काफ़ी बोरिंग होता है, हाँ वो
उसमें ढूंढना भी बहुत मुश्किल रहता है। हाँ ढूंढना भी मुश्किल होता है, और आई थिंक रिसर्च पेपर में अननेसेसरीली सिर्फ मैथ्स वगैरह दिया हुआ मिलेगा, हमें नहीं लगता है कि उसमें सीपी से रिलेटेड कुछ भी ज्यादा होता है ना। हाँ यू नीड टू मॉडल दोस थिंग इनटू सीपी आई थिंक, उसमें कोई कोड ऐसा कुछ नहीं मिलेगा कैसे करना है या मतलब है ना। तो इतना तो फिक्स है कि मोस्ट ऑफ द प्रॉब्लम सी एस टी से बन जाएंगे, और डिवाइड एंड कॉन्केयर में भी तुम्हें क्वाड्रेंगल मिलेगा, मिन होगा, मिन नहीं होगा, मैक्स होगा तो तुम प्रॉब्लम ही चेंज कर देना है ना, मिन को मैक्स कर देना नेगेटिव करके, और फिर उसमें तुम देखना क्वाड्रेंगल सेटिस्फाई करता है कि नहीं। तो ये भी एक मेथड है, और इसमें कुछ नहीं है, मतलब इतना ही है, इनफ है इतना। और नूथ ऑप्टिमाइजेशन आई थिंक थोड़ा एडवांस है, और पर्सनली मेरे को भी उतना नूथ नहीं पता, तो उसमें डीप नहीं जाएंगे ठीक है। तो आई थिंक इतना इनफ रहेगा डीपी ऑप्टिमाइजेशन के लिए, और इतना सफिशियंट रहेगा फिलहाल, इतने में प्रॉब्लम्स करो है ना, काफ़ी इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम्स मिल जाएंगे कोडफोर्स में, और सीएचटी से तो काफ़ी मिलेंगे, मतलब सीएचटी से तो बहुत सारे दवा के प्रॉब्लम्स है, तो इसमें तो काफ़ी प्रॉब्लम्स है ठीक है। वन डी में थोड़े रेयर है, नहीं मिलेंगे, डिवाइड एंड कॉन्केर में भी मिल जाएंगे अच्छे खासे प्रॉब्लम्स, और कुछ ऐसे भी मिलेंगे ना पता है जो इन दोनों से भी सॉल्व हो रहे होंगे, और कुछ ऐसे मिलेंगे जो सबसे सॉल्व हो रहे होंगे, लीचाओ से, वन डी से, इससे भी। तो तुम पे डिपेंड करता है तुम क्या यूज़ करना पसंद करोगे उस वक्त। मैं तो कहूँगा कि ऑब्वियसली डिवाइड एंड कॉन्केर ही प्रीफर करना, सबसे ईजी है ना। और अगर ऐसा होता है कि तीनों से बन रहे हैं है ना, तो उस केस में डिवाइड एंड कॉन्केर सबसे ऊपर, सबसे ईजी है। और अगर लीच आउट ट्री से बन तो लीच आउट ट्री, और अगर रेंज ज़्यादा है तब तो तुम्हें सी एस टी यूज़ करना ही पड़ेगा, और जब कुछ नहीं हो पाए तो फिर वन डी है ना। तो हाँ आप किसी कोई प्रॉब्लम्स डाउट्स तो पूछ सकते हो, मतलब इतना बताना तो कंप्लीट हो गया। सर वो ये सब टॉपिक पढ़ने का बहुत बार क्या होता है कि जिस प्रॉब्लम में सब नहीं भी लगना होता उसमें भी दिमाग में ये सब आ जाता है। ओके तो उसको कैसे मतलब कि कोई इजी चीज है उसमें भी जबरदस्ती ये सब चीज फिर दिमाग में, तो उसको कैसे अवॉइड कर। पहला बात तो यार कॉन्टेस्ट देगा जो भी, चाहे वो आईसीपीसी हो चाहे वो कोडजैम, मतलब थोड़ा सा इनिशियल वे में तो जो जितने राउंड्स होंगे, मतलब मैंने देखा है, मैंने भी तो देखा ही ये क्वेश्चन है ना आर्काइव में उनके, तो बहुत एडवांस लेवल जब तुम जाओगे ऊपर जाओगे तब होगा, आई मीन राउंड 1A 1B 1C तो जो होगा वो तुम्हें एक डिक्रीजिंग ऑर्डर में मिलेगा, क्वालिफिकेशन तो बहुत नूब लेवल होगा। उसके बाद जब राउंड वन आएगा तो ABC डिक्रीजिंग ऑर्डर में होंगे, तो तुम देखोगे कि ए थोड़ा हार्ड, बी थोड़ा कम, सी थोड़ा सबसे कम ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट राउंड आएगा वो थोड़ा हार्ड नहीं, वो अच्छा हार्ड होगा है ना, वो निकालना थोड़ा मुश्किल होता है, बट जो प्रॉब्लम्स होंगे इतना तो क्लियर बात है कि बहुत एडवांस एल्गोरिदम पे नहीं होंगे, तो तुमको सोचना नहीं है, राउंड पहले देख लेना कैसा राउंड देने जा रहे हो ठीक है। अगर तुम एशिया पैसिफिक देने जा रहे हो ICPC में, तो तुम्हें बिल्कुल रख के चलना है कि प्रॉब्लम्स हार्ड होंगी, और प्रॉब्लम सफल्ड भी होते हैं, तो तुम शुरू का देख के नहीं कह पाओगे वहाँ की यहाँ ये आसान है, तो तुम्हें पहले राउंड देखना कौन सा राउंड देने जा रहे हो, क्योंकि अगर एलिमिनेशन राउंड दे रहे हो ICPC का तो आई मीन फिर तो कुछ एडवांस नहीं होगा। हमें नहीं लगता डीपी ऑप्टिमाइजेशन जैसा कुछ इसमें होगा है ना, मतलब फ्लो भी नहीं होगा, 50 भी नहीं होगा, कुछ नहीं होगा है ना। मुश्किल से एक क्वेश्चन दे सकते हैं, वो भी सिर्फ ऐसा कि स्कोरबोर्ड इक्वल ना हो जाए, कुछ ही लोग बना पाए, तो वो हो एलिमिनेशन राउंड जिसमें शायद हो जाएगा ईजी है, मतलब उसमें उतने हार्ड नहीं होंगे। फिर आ जाएगा जब नेक्स्ट राउंड ऑन साइट, तो लास्ट के क्वेश्चन ऑब्वियसली हार्ड होंगे, क्योंकि वहाँ जो निकालता है वर्ल्ड फाइनल जाता है, तो वहाँ लास्ट के क्वेश्चन, और तुम्हें शुरू में पता ही नहीं चलेगा लास्ट के कौन से, जब तक वहाँ पे आधा घंटा एक घंटा के बाद लोग बनाने नहीं लगे स्कोरबोर्ड, जब तक थोड़ा देख के पता नहीं चले कि हाँ ये क्वेश्चन ईजी है, ये सफल होता है क्वेश्चन, तो ये भी एक फैक्ट है। और कोड फोर्सेस में तो इतना फिक्स है कि कोई भी ऐसा मतलब कॉन्टेस्ट अगर हो रहा है तो फिक्स है कि प्रॉब्लम्स ऑर्डर्ड में होंगे, वे में होंगे, तो शुरू के क्वेश्चन इतने हार्ड नहीं होते, अंतिम के ही होते हैं। और फिलहाल तो मतलब जितने थोड़े प्रॉब्लम्स अच्छे अच्छे क्लासिकल है वो कर लो है ना, और ज़्यादा एडवांस से भी इनमें मतलब जाने की जरूरत नहीं, क्योंकि इनके भी बहुत मॉडिफिकेशंस होंगे, अजीब अजीब मॉडिफिकेशंस होंगे है ना। अच्छा मॉडिफिकेशन से याद आया एक और चीज़ लीच आउट ट्री जो है ना, एक और बेनिफिट है, ऐसा बेनिफिट है तो देखो मैंने तो बता दिया CHT है, CHT को तुम सेट से कर सकते हो तो वो एक हो जाएगा वो काम भी, लीच आउट ट्री में भी तुम कर सकते हो, तुम्हें लग रहा होगा लीच आउट ट्री थोड़ा इन्फीरियर है डाटा स्ट्रक्चर, नहीं, CHT से सारी वो चीज़ें हो रही है, तो लीच आउट ट्री से क्या ही फ़ायदा, थोड़ा इजी हो जाता है कोड, बट रियल में तो कोई फ़ायदा नहीं है, अगर प्रोग्रामिकली बात करें तो कोई फ़ायदा नहीं है, है ना, ऐसा तो आ रहा होगा माइंड में है कि नहीं। यस सर।
मैं बताता हूँ फायदा कहाँ है. कभी कभी चीजें हो जाती है परसिस्टेंट, है ना, दैट इज परसिस्टेंट डाटा स्ट्रक्चर, जो शायद हम लोग नेक्स्ट क्लास में देखें. उसमें चीजें कैसे सेगमेंटरी परसिस्टेंट होता है, मतलब हम हिस्ट्री को स्टोर करते हैं, और वो सी एच टी में पॉसिबल नहीं है, है ना, किस लेवल का कोड करना पड़ेगा उसको परसिस्टेंट बनाने के लिए. बट ली चाओ ट्री एक ऐसा है जहाँ पे रेंज तो कम होता है, बट इसे परसिस्टेंट बनाना बहुत ईजी होता है, बिल्कुल सेगमेंट ट्री की तरह नोड बना के पॉइंटर ले लेके, है ना. तो परसिस्टेंट बनाना यहाँ पॉसिबल है, है ना, प्रवाहन नहीं था परसिस्टेंट बनाना. तो ये एक अच्छा इंपॉर्टेंस है, और मतलब इस पर डीप जाने का जरूरत नहीं है, ये एक प्लस पॉइंट है ली चाओ ट्री का, जान लो. और मेरे ख्याल से सी एच टी परसिस्टेंट नहीं बन सकता है एनी ऑ, है ना, तो परसिस्टेंट ली चाओ ट्री बन सकता है. हाँ, और किन्हीं को कोई डाउट? और एक और चीज़ बता रहा हूँ, आई मीन डीपी ऑप्टिमाइजेशन तो इम्पोर्टेंट टॉपिक है, तो मतलब इसके कुछ प्रॉब्लम्स लगा लेने में कोई बुराई नहीं है, ठीक है. नहीं ना नहीं, तो इतना तो हो जाएगा कि डीपी स्टेट्स बनाने बहुत अच्छे से आ जाएगा. तो अगर डीपी मतलब हार्ड डीपी के क्वेश्चन अगर आते हैं, मान लो कोई कॉम्पिटिशन में नहीं, कोई कंपनी में, जैसे कि काफ़ी कंपनी ऐसी है ना, जैसे कि कोड नेशन से और इंस्टाबेस है, कुछ ऐसी कंपनीज है ना जो थोड़े टफ क्वेश्चन देती है, और उनका कॉन्टेस्ट भी थोड़ा सा मतलब समझ लो नेशनल लेवल के टाइप होता है, उन लोग कॉन्टेस्ट रख देती है ओपन टू ऑल, है ना, सबको देना है, कोई भी मतलब साइट पे रख देंगे हैकर रैंक टाइप से, और ओपन टू ऑल रहेगा, कैंपस के लिए नहीं रहेगा, सभी लोग देंगे. तो उस केसेस में ना हम बताते हैं कि क्वेश्चन अंतिम के तो टफ होते हैं यार, है ना, और वहाँ पे इतने टफ नहीं होंगे कि तुम्हें बहुत एडवांस परसिस्टेंट लीचाओ लगाना पड़े, क्योंकि उनको भी पता है 3 घंटे कॉन्टेस्ट में आदमी कितना कोड कर सकता है, है ना. तो उन्हें पता है कि स्टेट में ही खेल लो, है ना, स्टेट इतना टफ दे दो कि स्टेट ही नहीं ढूंढ पाए लोग. जैसे कि क्वेश्चन में हुआ था अभी, हम लोगों ने देखा कट वाला स्टेट था तो दिख नहीं रहा था, और हो सकता है रियल कॉन्टेस्ट में आधा घंटे तक नहीं दिखता वो स्टेट. तो जब ऐसे क्वेश्चंस बनाओगे लगाओगे तो इतना तो क्लियर है यार कि स्टेट बनाना पूरा अच्छे से सीख जाओगे डीपी में, अभी तक अगर नहीं सीखे हो तो. और बाकी तो मतलब सारा लॉग इन का फैक्टर आता है डिफरेंस, एक एन हट के बस लॉग इन हो जाता है, है ना, जो एन स्क्वायर के में होगा वो एन के लॉग इन में होगा, ठीक है. तो डीपी अच्छे से इसमें क्लियर भी हो जाएगा, तो कोई बुरा पार्ट नहीं है डीपी ऑप्टिमाइजेशन कवर करना थोड़ा सा, ठीक है, मतलब थोड़ा सा आ जाना और क्वेश्चंस लगा लेना, अच्छा ही है मेरे ख्याल से, क्योंकि तुम्हें डीपी पूरा अच्छे से क्लियर हो जाएगा, स्टेट्स बनाना आ जाएगा काफ़ी हद तक, है ना. तो हाँ, और कोई क्वेश्चन किसी को तो पूछ लो. ओके, तो फिर आई थिंक इतना इनफ है आज के लिए, है ना. फिर नेक्स्ट क्लास में स्ट्रिंग्स वगैरह है तो उन्हें देखते हैं, है ना. और हाँ, नेक्स्ट क्लास के लिए एक चीज़ और, क्योंकि नेक्स्ट क्लास में हम लोग को दो चीज़ें देखनी है, एक तो परसिस्टेंट सेगमेंटरी और स्ट्रिंग ऑटोमेटा देखना है, अहोकुरासिक देखना है, सफिक्स, आई थिंक सफिक्स एरे के लिए कोडफोर्स EDU बेस्ड है, तो उस पर वीडियो बनाना या पढ़ाना आई थिंक ऑप्टिमल नहीं होगा, है ना, टाइम वेस्ट होगा, क्योंकि वो बेस्ट है, उसमें एडिटोरियल्स दिए हुए, प्रॉपर स्ट्रक्चर्ड वे में क्वेश्चन दिए हुए, है ना, लेवल बाई लेवल, तो बेस्ट है वो परसिस्टेंट नहीं, सफिक्स एरे के लिए, ठीक है. और परसिस्टेंट सेगमेंट्रीज और अहोकुरासिक स्ट्रिंग ऑटोमेटा और इफ पॉसिबल तो सफिक्स ट्री भी, है ना, बट अहोकुरासिक तो पक्का. तो ये है कि थोड़ा सा कल ट्राइज सबको आना चाहिए नेक्स्ट क्लास के लिए, ठीक है, ट्राइज बिल्कुल आना चाहिए, और सेगमेंटर तो आने ही चाहिए, और TOC तो पड़े हो ना, मतलब थोड़ा बहुत सर, मतलब इस सेम में अच्छा, मतलब पढ़ाने हैं सर. मैंने ट्राइज कभी ऐसे फॉर्मली एज अ टॉपिक नहीं पढ़ा, पर मोस्ट प्रोबब्ली मैंने प्रॉब्लम्स किए ही होंगे, तो श्योर नहीं हूं. ठीक है, तो ट्राइज बहुत इजी है, बस वही है कि आना चाहिए कि स्ट्रक्चर नोड बना बना के आगे बढ़ते कैसे हैं, है ना, उतना ही, है ना, सब लोग ट्राइज तो पक्का देख लेना यार, है ना, क्योंकि वो तो इम्पोर्टेंट है. और थोड़ा सा अगर नहीं भी आता टी ओ से तो कोई दिक्कत नहीं है, ऐसा तो नहीं बोल रहे, बट उसमें जो ऑटोमेटा होता है ना कि इस ये कैरेक्टर आएगा तो नेक्स्ट TA, ये कैरेक्टर आएगा तो नेक्स्ट TA, है ना, फाइनाइट ऑटोमेटा, तो कुछ कोरिलेटेबल है ना, कुछ कोरिलेटेबल है, बिल्कुल TOC आने का कोई नीड नहीं है यहाँ पे, है ना, कि मिनिमाइज करना है स्टेट मशीन को, ऐसा वैसा कुछ नहीं है ना. बस जो अहोकुरासिक है वो भी एक तरह का ऑटोमेटा ही होता है ना, तो TOC थोड़ा सा आता तो बेटर होता है ना, और कुछ नहीं, और नहीं भी आता है तो उसमें लोड लेने का बात नहीं है, वो बता दूंगा, बट ट्राइज तो आना चाहिए, कंप्लीट बात है. तो नेक्स्ट क्लास के लिए ट्राइज कर लेना, कुछ क्वेश्चंस देख लेना ट्राइज के, जो मेरे ख्याल से कहीं भी हैकर अर्थ या कहीं भी मिल जाएंगे, कोड फोर्सेज में मिल जाएंगे, या मतलब या हैकर रैंक में मिल जाएंगे, ठीक है.